الحمد لله الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الناس رسول الله إليكم جميعا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم सोने नबी दा दिल विच कयामे सोने नबी दा दिल विच कयामे भेजे खुदा खुद दरूदो सलामे सोने नबी दा सोने नबी दा आदम तू ईसा सारे पैगंबर पीछे खड़े ने अकसा दे अंदर अकसा दे अंदर मन ले इमामत अल्लाह अकबर मन ले इमामत अल्लाह अकबर नबियां दी सफदा चुनिया इमामे सोने नबी दा सोने नबी दा दिल विच कयामे सोने नबी दा चन दे टोटे करके वखावे पत्थरां नू सोना कलमा पढ़ावे कलमा पढ़ावे पानी दा बर्तन चश्मा बनावे पानी दा बर्तन चश्मा बनावे साकी पिलावे भर भर के जामे सोने नबी दा सोने नबी दा ताइफ दे लोका पत्थर वसाए पिंडा लहू विच भिजया पियाए भिजया पियाए जख्मां दे बदले देंदा दुआए जख्मां दे बदले देंदा दुआए फुलां दी बारिश फुलां दी बारिश जिस दा कलामे सोने नबी दा सोने नबी दा दिल विच कयामे सोने नबी दा
محشر نیو کا بخشش تموڑے مینو ڈران دی عملان دی تھوڑے عملان دی تھوڑے کملی والے دی شفاعت دی لوڑے کملی والے دی شفاعت دی لوڑے الیاس اس دا ادنا غلام سونے نبی دا سونے نبی دا دل وچ قیام بیجے خدا خود درود و سلام سونے نبی دا سونے نبی دا مختصر حمد و ثنا اور درود و سلام دے بعد میرے محترم بھائیو دوستو بزرگو جتھے تک میری آواز جا رہی ہے میری گفتگو نو سننے والی میری معزز ماؤں اور بہنوں اللہ تعالی دا انتہائی زیادہ شکر گزار ہاں کہ جس رب العالمین نے اپنی توفیق خاص نل میں ناچیز انسان نو وعدہ وفا کرن دی توفیق عطا فرمائی اور ان احباب دا بھی شکر گزار ہاں جنہاں نے قرآن و سنت دیاں باتاں سنن سنان واسطے حاضری دا موقع دیتا ہے میری مراد تاڑی مسجد دے امام و خطیب محترم شیخ مولانا حافظ شریف صاحب حفیظہ اللہ اور انتظامیہ معاونین منتظمین محترم حاجی صاحب جتنے احباب نے آج دے اس پروگرام واسطے محنت کوشش کاوش کیتی ہے اللہ تعالیٰ تمام دیاں محنتاں قبول فرما لے میرے تو پہلے میرے جو بھائیاں نے بیان فرمایا تسی سارے نے سماعت فرمایا میرے سمیت سانو سارے نو اللہ تعالیٰ عمل دی توفیق عطا فرمائے تسی جتنے اللہ تعالیٰ دی رضا و رحمت واسطے تشریف فرماؤ اللہ تعالیٰ کو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آج دی اے مجلس و محفل ساڑے سارے واسطے ذریعہ نجات بنا دے حدیث پاک اندر آندا ہے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا فرمایا اللہ رب العالمین جدوں کسے بندے نال محبت فرما دینے پیار کر دینے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حکم فرما دینے کہ دنیا اندر فلاں بندہ میرا بڑا محبوب ہے میں بڑا پیار ہے میں بھی اندر پیار کرنا تو اے جبرائیل تم ہی میرے محبوب بندے نال محبت کریا کر تو اللہ تعالیٰ دے حکم تے حضرت جبرائیل علیہ السلام ہی اللہ دے اس محبوب بندے نال پیار کرن لگ جاتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ دے حکم نال حضرت جبرائیل علیہ السلام سارے فرشتیاں نو آسمان والے نو اعلان کر دے کبھی دنیا اندر فلاں بندہ اللہ نو ہی بڑا محبوب ہے مینوں ہی بڑا پیار ہے تے تسی وی سارے اوندے نال پیار کریا کرو تے سارے آسمان والے اس بندے نال محبت کرن لگ جاتے ہیں پھر اللہ رب العالمین اپنے اس بندے تے اس قدر مہربان ہوندے نے کہ اللہ اپنی ہر مخلوق دے سینے اندر اس بندے دی محبت پیدا کر دیندے ہر چیز اودا ادب اور اودا حیا کرن لگ جاندی اودے نال محبت کرن لگ جاندی ساڈا ساریاں دا اے ایمان ہے اللہ تعالی دی بے شمار اور لا تعداد مخلوقات دے وچوں اشرف المخلوقات انسان پھر انساناں وچوں اللہ تعالیٰ دے محبوب اور عظیم بندے انبیاء علیہ السلام نے تے انبیاء دے وچوں وی اللہ تعالیٰ نو جڑی ہستی سب نالوں زیادہ محبوب ہے نا وہ میرے اور تواڈے محبوب پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات پاک تو پھر بات واضح ہو گئی
कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी जात पाक नाल अल्लाह भी प्यार करते ने, अल्लाह के फरिश्ते भी प्यार करते ने, ते जमीन दा चप्पा चप्पा मेरे नबी नू जानदा भी है और पहचानदा भी। हर चीज़ अल्लाह के रसूल दा अदब और एहतराम करती, हर मखलूक दे सीने अंदर अल्लाह ने मेरे नबी दी मुहब्बत पैदा की थी। इदी एक दूसरी वजह भी मेरे जिम्मे, चूंकि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी शान और अजमत दा मौजू लगाया गया, इदी एक दूसरी वजह भी है कि हर चीज़ आप नू पहचान दी जान दी, हर चीज़ आप दा अदब क्यों कर दी। उहदी दूसरी वजह यह वे कि जितने नबी दुनिया चाहे अल्लाह ताला ने मखसूस इलाकों वाल मखसूस कौमां वाल नबी बना के भेजे, पर मेरे नबी नू अल्लाह ताला ने पूरी कायनात वास्ते नबी बना के भेजे। मैं अर्ज करना है तुहाडे सामने, मेरा नबी ते वल्ला कायनात दा नबी है, पूरी कायनात दे, कल्ले इंसानां दे नहीं, कल्ले हवानां दे नहीं, कल्ले जिन्नां दे नहीं, बल्कि पूरी कायनात दे नबी बन के आए। इहदे मैं दलायल तुहाडे सामने रखना कुछ कुरान पाक विचों, कुछ नबी पाक अलैहि सलातो वसलाम दी सीरत तैयबा विचों। आओ जरा तवज्जो फरमाओ अल्लाह के कुरान ते गौर करो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐलान फरमाया, खालके कायनात दा कुरान इस बात दा ऐलान करदा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमांदे ने, कुल या अय्युहन नास इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेरे महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम दे सीने पाक ते कुरान नाज़िल फरमाया। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमांदे ने, सोनिया महबूबा पूरी दुनिया के लोगों नू आगाह करो, पूरी दुनिया के लोगों नू मेरा पैगाम सुनाओ, बयान करो लोगों के सामने। कुल या अय्युहन्नास, फरमाओ लोगो दुनिया के अंदर जिंदगी बसर करने वाले हो, इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीया। फरमाया दुनिया वाले हो, जितने नबी दुनिया के अंदर आए, कोई नबी एक बस्ती का नबी, कोई नबी एक कबीले का नबी, कोई नबी एक देहात का नबी, कोई नबी एक शहर का नबी, कोई नबी एक सूबे का नबी, कोई नबी एक मुल्क का नबी। अल्लाह अकबर, कोई नबी पूरब वाले आंदा, कोई पछम वाले आंदा, कोई शुमाल वाले आंदा, कोई जुनूब वाले आंदा। जितने नबी आए दुनिया के अंदर, हजरात मोहतरम मखसूस इलाकों के वल, मखसूस कौम कबीलों के वल आए, मगर जदों आमिना दे लाल दीवारी आई, जदों पैकरे उसनों जमाल दीवारी आई, जदों साहिब शर्फों कमाल दीवारी आई, जदों बदरे मुनीर दीवारी आई, जदों शीमा दे वीर दीवारी आई, ते जदों मेरे और तुहाडे पीर दीवारी आई। अल्लाह फरमाते ने, इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीया। अल्लाह फरमांदे ने, सुनिया असां तुहानूं पूरी कायनात दा नबी बना करके भेजे है, नूरियां दा भी नबी बनाया, नारियां दा भी नबी बनाया, खाकियां दा भी नबी बनाया, अरबियां दा भी नबी बनाया, अजमियां दा भी नबी बनाया, जमीन वालियां दा नबी बनाया, आसमान वालियां दा नबी बनाया, गोरियां दा नबी बनाया, कालियां दा नबी बनाया, जमीन ते चलण वालियां दा नबी बनाया, हवावें चुड़न वालियां दा नबी बनाया, खुशकी ते रहण वालियां दा नबी बनाया, तरी दे अंदर तैरण वालियां दा नबी बनाया, पूरी कायनात दा नबी बना करके भेजे है। जिथे तक अल्लाह ताला दी खुदाई, उथे तक मेरे नबी दी मुस्तफाई, जिथे अल्लाह दी जात दे चर्चे, उथे मेरे नबी दी जात दे चर्चे। और अल्लाह ने कराए ने, खालके कायनात ने कराए ने। अल्लाह फरमाते ने, वरफअना लका ज़िक्रक, सोनिया असां तुहाडे ज़िक्र नूं बुलंद कर दिता है। पूरी दुनिया के अंदर जिथे जिथे लोग वसते ने, अल्लाह अकबर, हर जगह पर अल्लाह ताला ने अहले ईमान
ने पैदा किए ने दुनिया के हर मुल्क के अंदर मेरे नबी नू जान वाले मेरे नबी दे परवाने मौजूद ने ते दुनिया के हर मुल्क के अंदर अल्लाह अकबर पांच वक्त अजान भी आती है और पांच वक्त नमाज भी आती है अल्लाह की तौफीक और रहमत दे नाल ते पांच वक्त मेरे अल्लाह की जात दियां तारीफां भी आउंदियां ने ते मेरे नबी दी नबुव्वत तो खत्मे नबुव्वत दे चर्चे भी आउंदे ने हज़रात मोहतरम अल्लाह ताला ने मेरे नबी नूं पूरी कायनात दा नबी बना करके भेजिया है अल्लाहु अकबर अल्लाह दे कुरान दा एक होर मुकाम सुनिया जी अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमांदे ने वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेरे महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सीना पाक ते कुरान नाज़िल कीता मौला करीम फरमांदे ने सुनिया असा तुहानू रिसालत अदा कीती है और असा तुहानू जहाना वास्ते रहमत बना करके भेजे है एक जहान वास्ते नहीं लफ्ज़े आलमीन बोले है अल्लाह अकबर जहाना वास्ते पूरी कायनात वास्ते रहमत बना करके भेजे है अल्लाह ने अपनी हर मखलूक वास्ते रहमत बना के भेजे है नूरियां वास्ते भी रहमत बनाया है नारियां वास्ते भी रहमत बनाया है परिंदियां वास्ते भी रहमत है चरिंदियां वास्ते भी रहमत है जानवरों वास्ते भी रहमत है हैवानात नबातात जमादात हर चीज़ वास्ते रहमत बना करके भेजे है। हज़रात मोहतरम अगर तुसी कुराने पाक का मुतालिया करके वेखो अल्लाह ताला ने कई एक मुकाम आपते होर भी लफ्ज़े आलमीन इस्तेमाल किया है मिसाल दे तौर पर अल्लाह ताला ने कुराने पाक का तज़करा फरमाया अल्लाह फरमाते इन हुवा इल्ला ज़िक्रुल लिल आलमीन अल्लाह ताला ने कुराने पाक का जिक्र किया लफ्ज़े आलमीन बोलिया अल्लाह ताला ने एक मुकाम ते खाने काबा बैतुल्लाह का तज़करा किया अल्लाह फरमाते ने इन्ना अव्वल बैतिर वुज़िया लिन्नासि लल्लज़ी बिबक्का मुबारक वहुदन लिल आलमीन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने घर हर में पाक का जिक्र किया इत्थे भी लफ्ज़े आलमीन बोलिया अल्लाह ताला ने एक जगह पर अपनी ज़ात का तारफ़ कराया अल्लाह फरमाते ने अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन मौला करीम फरमाते ने दुनिया कायनात दे लोगो किते कुरान दे नाल लफ्ज़े आलमीन किते बैतुल्लाह नाल लफ्ज़े आलमीन किते रहमान ने अपने नाम नाल रब्बुल आलमीन दे नाल लफ्ज़े आलमीन बोलिया हज़रात मोहतरम तवज्जो करिया जी अल्लाह दसना की चाहते ने अल्लाह करीम समझाना चाहते ने दुनिया कायनात दे लोगो मेरा कुरान है किला कलामुल्ला जड़ा है ये पूरी दुनिया पूरी कायनात दे लोगों वास्ते हिदायत का दरिया बन के आया है जहाना वास्ते हिदायत का दरिया बन के आया है इसे तरह खाना है काबा बैतुल्ला जहाना वास्ते हिदायत का मरकज बना दिता गया है कायनात दा रब सारे जहाना का पालनहार है मेरा नबी जहाना वास्ते रहमत लिल आलमीन मीने मेरा नबी जहाना वास्ते रहमत लिल आलमीन अल्लाहु अकबर मेरा नबी पूरी कायनात दा नबी है एक फर्द दा नबी ना एक जात दा नबी है एक फर्द दा नबी ना एक जात दा नबी है मेरा नबी ते वल्ला कायनात दा नबी है एक फर्द दा नबी ना एक जात दा नबी गल सुनिया जे महदूद जही नबुवत लेके ओ नहीं आया महदूद जही नबुवत लेके ओ नहीं आया सारे जहान दाओ रहबर है बन के आया हर बशर दा नबी ए हर बशर दा नबी ए जिन्नात दा नबी ए मेरा नबी ते वल्ला कायनात दा नबी ए मेरा नबी ते वल्ला
कायनात दा नबी सूरज ए चंद तारे सूरज ए चंद तारे मन देने उसनु सारे सूरज ए चंद तारे मन देने उसनु सारे पत्थर भी जेंदी मन के कलमा पिया पुकारे मनना पवेगा दिन ते मनना पवेगा दिन ते ओ रात दा नबीए मेरा नबी ते वल्ला कायनात दा नबीए हज़रत मोहतरम कुरान पाक भी को हो रहा है गौर करे आज अल्लाह ताला फरमांदे ने वमा अरसलना का इल्ला काफ़तन लिन्नासी बशीरहुं व नज़ीरा अल्लाह ताला फरमांदे ने सुनिया असा तुहानू रिसालत अता की थी और ऐसी आलम ही रिसालत अता की थी जितने नबी दुनिया भाई ये शोर कटाओ यार कोई मज़ा नहीं आ रहा इस थोड़ी सादा आवाज एक बार खोलो खा थोड़ी जी डबल डबल आवाज आ रही है बंदे नु शायद समझ ही ना आ रही होवे अल्लाह अकबर अदाते मोहतरम तवज्जो करे आज ऐसे ठीक बस अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हजरत मोहतरम मेरे नबी दे मुतालिक एक और मुकाम ते ऐलान फरमाया वमा अरसलना का इल्ला काफ़तन लिन्नास बशीरम व नज़ीरा मौला करीम फरमांदे ने सुनिया असा तुहानू रिसालत अदा की दी है और असा तुहानू जहाना वास्ते जनाब हजरत मोहतरम असा तुहानू ऐसी आलमगीर रिसालत अदा की दी इंज समझो ना जितने नबी दुनिया के अंदर आए या तो वक्त के लिहाज न महदूद नबूवत लैके आए या इलाके के लिहाज न महदूद नबूवत लै करके आए मगर मेरे नबी नू अल्लाह ताला ने ऐसी आलमगीर रिसालत अदा की दी जिथे तक हजरत मोहतरम अल्लाह दी तौहीद दा ऐलान करन वाले उत्थे तक मेरे नबी दी रिसालत दा वी ऐलान करन वाले ऐसी ला महदूद रिसालत अदा कीती है अल्लाहु अकबर पूरी दुनिया ते चर्चे मेरे पैगंबर दे ने ऐसी ला महदूद रिसालत अल्लाह ने अता कीती है हुण कयामत आ जाएगी पर मेरे नबी दे बाद कोई होर नबी नहीं आएगा ऐसी रिसालत अदा कीती है जितने नबी दुनिया के अंदर आए ने जितने रसूल पैगंबर दुनिया के अंदर आए ने अल्लाहु अकबर मेरे नबी सारिया की तस्दीक करने वास्ते आए और मेरे नबी दे बाद हजरत मोहतरम दुनिया में कोई नबी नहीं आएगा मेरे पैगंबर ने खुद इरशाद फरमाया अना खातमुन नबीयीन ला नबिया बादी मैं अल्लाह दा आखिरी नबी हाँ मेरे बाद दुनिया में कोई नबी नहीं आना अल्लाह दा कुरान भी कहता है वाला करीम फरमाते ने मां काना मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबी अल्लाह ताला फरमाते ने असा अपने पैगंबर नु आखिरी नबी बना करके भेजे है अल्लाह अकबर मेरे नबी दी नबुवत और रिसालत दे एडे चर्चे एडी आलमगीर रिसालत अता की दी है आज ही नहीं मेरे नबी नु अल्लाह ताला ने आलम अरबा के अंदर ही खातम नबीन लिखिया सी और मेरे नबी दी रिसालत दे चर्चे अल्लाह ने आलम अरबा के अंदर भी कीते सन नबियां दी जमात नु अल्लाह ताला ने रुमन कठिया कीता अल्लाह फरमाते ने वा इजा अखजल्लाहु मीसाकन नबी लमा आतैतुकुम मिन किताबिम मा हिकमा सुम्मा जाअकुम रसूल मुसद्दिकुन लिमा मअकुम अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमांदे ने ए अंबिया दी जमात मैं दुनिया ते तुहानू कलामांगा नबुवत देंगा रिसालत देंगा इज्जतां देंगा शाना ता करांगा मगर जदों मेरा आखिरी नबी आ जाए मेरा कमली वाला पैगंबर आ जाए मेरा आखिरी रसूल आ जाए और तुहाडियां नबुवतां दी जनाब सदाकत बयान कर छड़े तुहाडी सदाकत बयान करे फिर फरमाया तुसी अपनियां नबुवतां छड़ देणियां ने तुसी अपनियां रिसालतां छड़ देणियां ने तुसी सारियां मिलके मेरे नबी दा ताबेदार बन जाना है अल्लाहु अकबर हज़रत मोहतरम अल्लाह ते सच्चे नबियां नूं कह रिहा है तुसी मौजूद होवो ते मेरा नबी आ जाए फिर तुहाडियां नबुवतां खत्म हो जाणगियां तुसी मेरे नबी दे उम्मती बन जाओगे अल्लाह ते अज कोई काणा उठ के कवे मैं नबी बन गया है ये भला हो सकता है अल्लाह सच्चे नबियां नूं कह रहे ने कि जदों आखिरी नबी रसूल आ जाए फिर तुहाडियां नबुवतां दे सिक्के खत्म तुहाडियां रिसालतां दे चर्चे फिर खत्म
अल्लाह अकबर दाते मोहतरम तवज्जो करना गौर करते जाना। अल्लाह ताला ने मेरे नबी ने ऐसी आलम की रिसालत अता की दी, खुद मेरे नबी ने बात ये बता दी, ला नबी अबादी ला नबी अबादी, गूंजी वादी वादी आपकी मुनादी, ला नबी अबादी ला नबी अबादी, हर जमाना सुन ले ये नवाए हादी, ला नबी अबादी ला नबी अबादी, थे उसूल जितने आपके सुखन में नज्म हो गए हैं, नज्म हो गए हैं, दी के सारे रस्ते आप तक पहुँच कर खत्म हो गए हैं, खत्म हो गए हैं, बात हर्फ आखर बात हर्फ आखर जात इन्फिरादी, ला नबी अबादी ला नबी अबादी, गूंजी वादी वादी आपकी मुनादी, ला नबी अबादी ला नबी अबादी, हर जमाना सुन ले ये नवाए हादी, ला नबी अबादी ला नबी अबादी, खुद मेरे नबी ने बात ये बता दी, ला नबी अबादी ला नबी अबादी। अल्लाह फरमाते ने इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीया, फरमाया सोनिया महबूबा असा तुनु पूरी कहना आपदा नबी बना करके भेजे है, आओ हुण जरा तवज्जो करिया जे गौर करिया जे, हदीसां मैं जनाब आयतां कुराने पाक दियां तुहाडे सामने रखियां, हुण दो तीन हदीसां तुहाडे सामने रखां, सिलसिला हदीस सहीहां दे रवायत ते और मजमा ज़वायद दे अंदर दीगर हदीस दियां किताबां दे अंदर ए रवायत मौजूद है। नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम चंद अपने यारां दे नाल ना एक तरफ सफर के अंदर जा रहे ने, अल्लाह के नबी सफर के अंदर जा रहे ने, फिर रस्ते अंदर एक जगह मेरे नबी रुक गए, रावी बयान करता है अकाली ही सलातु वसलाम कदा है हाजत करना चाहते ने, मेरे नबी ने कदाए हाजत का इरादा बनाया और आका ने सलाम वेख रहे ने मैनू को ओला लभे मैनू कोई ओड़ लभे ओदे पिछे जाके मैं कदाए हाजत कर लवा, ओदे पिछे जाके मैं कदाए हाजत तो फारग होवा। हुजूर तलाश कर रहे ने आप दी नजरां तलाश कर रही ने, मगर अल्लाह की कुदरत दे के चटियल मैदान है, चटियल मैदान इत्थे कोई ओला नजर नहीं आ रहा, कोई ओड नजर नहीं आ रही। रावी बयान करदा है मेरे पैगंबर ने ही सलातो सलाम की नज़र पई है, मेरे नबी ने इस मैदान के अंदर दो दरखत नजर आए, दो दरखत एक इधर वाले किनारे थे दूसरा उधर वाले किनारे थे, ते नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम चलते चलते दरखत के करीब चले गए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दरखत की एक शाख को अपने हाथों के अंदर पकड़ लिया है और हुजूर फरमाते ने शजर है मैनू जानना है, मैं अल्लाह का नबी हाँ अल्लाह का रसूल हाँ, तो मैं तेनों अल्लाह के हुक्म नाल हुक्म पिया देना वा, मेरे पीछे चलना शुरू कर दे, मेरे पीछे पीछे आ मैं जिधर नु जावा। अल्लाह के नबी ने शाख पकड़ी हाथ के अंदर और हुजूर टुर पे, रावी कहंदा असी हैरान हो गए, अल्लाह के नबी अगे अगे जा रहे, दरखत जमीन नु चीर के मेरे नबी दे पीछे पीछे जा रहा, नबी पाक अगे अगे जा रहे, दरखत हुजूर दे पीछे पीछे जा रहा है। हज़रात मोहतरम अल्लाह के नबी दूसरे दरखत के करीब लेके चले गए, अजे इन अंदर खला बाकी है, अजे ओला तैयार नहीं होया, ते मेरे नबी ने दोनों दरख्तों दी शाखा नु इंज पकड़ लिया अंदर और हुजूर ने दोनों दरख्तों को हुक्म दिया, फरमाया मिल जाओ आपस के अंदर इकट्ठे हो जाओ तुहाडा ओला बन जाए, मैं कदा हाजत करना चाहना। इहदे अल्लाह दे नबी दा आर्डर होया, उधर दोनों दरख्त मिल गए आपस अंदर, ए जिहड़े दो दरख्त सन एक दरखत की शक्ल इख्तियार कर गया, जुड़ गया आपस के अंदर, हुण जनाब ओला बन गया, ते नबी पाक अलैहिस्सलाम इन्हां दरख्तों की दूसरी साइड से चले गए और हुजूर दूसरी साइड से जाके कदा हाजत फरमाई, कदा हाजत तू मेरे नबी फारग होए ना, ते अल्लाह दे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम मेरे पाक पैगंबर कदा हाजत तू फारग होए और हुजूर ने इन्हां दरख्तों नूं वापस आके फिर इजाजत दे छड़ी, पर मैं जाओ हुण तुसीं अपनी अपनी जगह ते वापस चले जाओ। दरखत जनाब टुरे उत्थों फिर जमीन चीरते हुए अपनिया अपनिया जगह से वापस जाके जमीन के अंदर दोबारा पैवस्तो
लोग हैं। हजरत मोहतरम पता की लगया इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीया, मेरे नबी इन्हां कलिया इंसाना दे नहीं इन्हां दरख्तां दे भी नबी बन के आए। अल्लाह अकबर, दरख्त भी मेरे नबी दी ज़ात नूं जान दे पहचान दे। मैं तसव्वुर आप दी दुनिया च जाके इन्हां दरख्तां नूं सवाल कर बैठा, ओए लकड़ियो ओ दरख्तो शजरो तुहानूं की बनिया, असीं इंसान आ, साडे कोल अकल मौजूद है, दिमाग मौजूद है, वेखना अल्लाह ताला ने सानू अखां तां कीतियां, कन्न दित्ते ने, असीं नबी पाक दे पिछे पिछे टुरीए, हुज़ूर दा कहना मनीए। ये गल हो रही, तुसी लकड़ा हो के तुसी दरख्त हो के मेरे नबी दा कहना पे मंदे, जे गल की है। हज़रात मोहतरम, मेरा तसव्वुर कहिंदा है अगर अल्लाह ताला इन्हां दरख्तां नूं ज़बान दे छड्डे ना ते पता है इन्हां दरख्तां दा जवाब की आएगा। उन्हें कहना मौलवी जी जरा आराम नाल आराम नाल, ये नबी कल्ला तुहाडा ही नहीं साडा भी नबी बन के आया है, ये नबी कल्ला तुहाडा नबी नहीं बन के आया, ये ते साडा भी नबी बन के आया है। इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीया, हज़रात मोहतरम मेरे पैगंबर पूरी कैनात दे नबी बन के आए ने। अल्लाह को अकबर, तवज्जो करिया जे, गौर करिया जे, माला कोट दे रहन वाले हो, गिरदो नवा तो आके कुरान सुन्नत दी बात नु समाप्त करने वाले मेरे मुसलमान भाईओ, साहिवाल तो आने वाला है फकीर तुहाडे वास्ते कुछ मोती लैके आया जे। इत्थे मैं गल करनी है, तवज्जो नाल सुनिया जे, यार तकरीर सुनिया करो, जलसे सुनिया करो, दरूस सुनिया करो, मगर उन्होंने कुछ सबक भी लैके जाया करो, कोई नसीहत भी हासिल करया करो, कोई पैगाम भी नोट करया करो। यह जड़ी हदीसे मुबारक मैं तुहाडे सामने रखी है, इस हदीसे मुबारक के अंदर मैं तुहानू कुछ पैगाम देने ने पैगाम। अल्लाह अकबर, इन्हों पैगामों बड़ी तवज्जो नाल सुने। माशाल्लाह आलम साहब आजो, अगे आजो, तशरीफ लियाओ इत्थे मेरे। माशाल्लाह ग्राहियां आ गए, ये मेरे पिंड के बंदे भी आ गए थोड़े, बहुत कमाल नहीं हो गई, साई वालों बंदे थोड़े जलसे जा गए, माशाल्लाह। हाँ साहब तशरीफ लियाओ जी। अल्लाह अकबर, अदाते मोहतरम तवज्जो करिया जे, गौर करिया जे, मैं जड़ी गल बयान करना चाहना इस हदीस दे विचों कुछ दरस मिले ने सानू, उलमा तशरीफ फरमा ने, हजरत प्रोफेसर साहब तशरीफ फरमा ने। इस हदीस के अंदर कई एक मसायल नज़र आते हैं और कई सबक नज़र आते हैं, मगर इस हदीस के विचों मैं हकी मैं नाचीज बंदा तुहानू तीन दरस देना चाहना, तवज्जो करके सुनिया जे, तीन दरस बड़े अहम जे, पता है की दरस में मिलते हैं। पहला दरस इस हदीस मुबारक के विचों मैनू तुहानू मिल रहा है, रावी बयान करता है नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम कदा है हाजत करना चाहते ने, मेरे नबी कदा है हाजत फरमाना चाह रहे ने, हुजूर पेशाब करना चाहते ने, ओला तलाश कर रहे ने, कोई ओड़ लभ जाए, कोई ओला मिल जाए, वो पीछे जाके मैं कदा है हाजत कर लवा। ओए उम्मतिया, तेरा नबी एडा हयादार नबी सी, एडा शर्मा वाला नबी सी, मेरे नबी ओला तलाश पे करते ने, ओड़ तलाश पे करते ने, मैं पीछे चला जावा कदाए हाजत कर लवा। तुम्हें हयादार बन जा, तुम्हें शर्मा वाला बन जा, तेरा नबी एडा हयादार है, मेरे नबी चाहते साहबा केंद्र तेरा अगे चले जाओ, मैं कदाए हाजत कर लवा, तुम मुँह परले पासे कर लो, मैं कदाए हाजत कर लवा। मगर नहीं नहीं, मेरे पैगंबर पहले ओला तैयार किया है, पहले ओण तैयार कीजिए, फिर मेरे नबी ने उन्हें पीछे जाके कदाए हाजत फरमाइए। उमती आ, तुम्हें एवं नदी नालिया से बह जाया कर, चौंक बाजार च बह जाते हो, गलिया च बह जाते हो, अल्लाह को अकबर फुटपाथा से बैठ जाते हो, लारी अड्डे के अंदर पेशाब करने वास्ते औरतां भी गुजर रही ने, मर्द भी गुजर रहे ने, हया कोई नहीं रह गया। नहीं नहीं मेरे मुसलमान भाईओ, हयादार बनो, तुहाडा नबी हया वाला, तुहाडा नबी शर्मा वाला। अल्लाह को अकबर, अल्लाह तला ने एवं तो नहीं आख्या, लकद काना लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसनतुन लिमन काना यरजुल्लाह। मेरे नबी दा उसवा, मेरे नबी दा तरीका, मेरे नबी दी सीरत साढ़े वास्ते बेहतरीन नमूना है, साढ़े वास्ते कामयाबी की जमानत है। अल्लाह अकबर, क्यों फिरदे हो यहूदियों के पीछे, क्यों फिरदे हो इन्हां नचण वालियां दे पीछे, क्यों फिरदे हो इन्हां गाण वालियां दे पीछे, अज इन्हां दीयां सूरतां अपनांदे जे, इन्हां दे तरीके अपनांदे जे। याद रख मेरे मुसलमान भाई, जिन्हें अल्लाह दे रसूल दा तरीका छड़ के यहूदो नसारा दा तरीका अपनाया, मेरे नबी फरमाते रहे साढ़े विचों ही नहीं है, साढ़ा तालक ही कोई नहीं है, तू इस गल गल ही कोई नहीं जानता। लो जी मैं पुट्ठा चीरवा लिया तो की हो गया, मैं शलवार गिटियां तू थले कर ली तो की हो गया। अल्लाह अकबर, लो जी अगर मैं शादी के गाने जनाब चला लै तो की हो गया, अगर ढोल वजा लें तो की हो गया, अगर असी जनाब बना मेहंदी के फंक्शन से नचण वाले बुला लें तो की हो गया। वह हिंदुआ दिया रस्मां, यहूदिया दिया रस्मां, सिख
ਖਾਂ ਦੀਆਂ ਰਸਮਾਂ ਨੇ ਤੇ ਜਿੰਨਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਛੱਡ ਕੇ ਯਹੂਦੋ ਨਸਾਰਾ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਅਪਣਾਏ ਉਹ ਬੰਦੇ ਦਾਇਰਾ ਇਸਲਾਮ ਤੋਂ ਫਾਰਗ ਹੋ ਗਏ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਸ਼ਿਫਾਰਿਸ਼ ਤੋਂ ਫਾਰਗ ਹੋ ਗਏ ਨਾ ਮੇਰੇ ਵੀਰਿਆ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਤਾਬੇਦਾਰ ਬਣ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਕਮੀ ਕਿਹੜੀ ਵੇਖੀ ਹੈ ਜੋ ਗੈਰਾਂ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਪਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਸੀਰਤ ਏਡੀ ਸੋਹਣੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਏਡਾ ਸੋਹਣਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਏਡੇ ਹਯਾ ਵਾਲੇ ਇਨਸਾਨ ਸਨ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅਦਾਤੇ ਮੋਹਤਰਮ ਓਲੇ ਬਾ ਕੇ ਕਦਾ ਹਾਜਤ ਕਰਿਆ ਕਰਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਬੈਠ ਕੇ ਕਦਾ ਹਾਜਤ ਕਰਨਾ ਗਵਾਰਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਸੋਹਣਿਆ ਉਸ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਅਦਾਵਾਂ ਅਪਣਾਇਆ ਕਰੋ ਉਸ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਅਦਾਏ ਆਪ ਕੀ ਵਫਾਏ ਆਪ ਕੀ ਅਦਾਏ ਆਪ ਕੀ ਵਫਾਏ ਆਪ ਕੀ ਅਦਾਏ ਆਪ ਕੀ ਬੜੀ ਕਮਾਲ ਹੈ ਵਹਾਂ ਸੇ ਹੈ ਸ਼ੁਰੂ ਨਬੀ ਕੀ ਅਜ਼ਮਤੇ ਵਹਾਂ ਸੇ ਹੈ ਸ਼ੁਰੂ ਨਬੀ ਕੀ ਅਜ਼ਮਤੇ ਜਹਾਂ ਪੇ ਸੋਚ ਵੀ ਬੜੀ ਮੁਹਾਲ ਹੈ ਅਦਾਏ ਆਪ ਕੀ ਉਨਕੀ ਉਂਗਲੀ ਕਾ ਗਰ ਹੋ ਇਸ਼ਾਰਾ ਚਾਂਦ ਕਦਮੋਂ ਮੇ ਆਏ ਔਰ ਤੇਰਾ ਨਬੀ ਏਡਾ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲਾ ਸੀ ਉਂਗਲੀ ਦਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਕੇ ਚੰਦ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਕਰਕੇ ਵਿਖਾ ਦਿੰਦਾ ਗੈਰਾਂ ਪਿੱਛੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਨੱਚਣ ਵਾਲਾ ਇੰਜ ਦਾ ਫਲਾਣਾ ਇੰਜ ਦਾ ਮੈਂ ਲਾਹੌਰ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸਾਹਿਬ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਗਿਆ ਇੱਕ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਇੱਕ ਨੁੱਕਰ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ 15-20 ਮੁੰਡੇ ਟਿੰਡਾਂ ਕਰਾ ਕੇ ਬੈਠੇ ਇਕੱਠੇ ਸਲਾਹ ਨਾਲ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤਕਰੀਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੁੱਛ ਲਿਆ ਜੀ ਖੈਰ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਹ ਨਾਲ ਹੀ ਕਰਾਇਓ ਅਤੇ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿ ਜੀ ਕੋਈ ਮੂਵੀ ਆਈ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਹੈ ਨਾ ਕੋਈ ਨੱਚਣ ਟੱਪਣ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਅਦਾਕਾਰ ਉਹਨੇ ਟੈਂਡ ਕਰਾਈ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਕਰਾ ਲਈ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਹਾਲ ਹੈ ਅਸੀਂ ਕਲਮਾਂ ਕੋ ਆਏ ਅਸੀਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆਏ ਅਸੀਂ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਦੇ ਦਾਅਵੇ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਇੱਥੇ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਮਸਲਾ ਬਣੇ ਹੁਰਮਤੇ ਰਸੂਲ ਤੇ ਜਾਨ ਵੀ ਕੁਰਬਾਨ ਹੈ ਗੁਲਾਮੀ ਏ ਰਸੂਲ ਮੇ ਮੌਤ ਵੀ ਕਬੂਲ ਹੈ ਚੰਦ ਵਾਲ ਤੈਨੂੰ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਤੇ ਘੱਟਾ ਜਾਨ ਕਬੂਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੂੰ ਜਾਨ ਦੇਣੀ ਹੈ ਤੂੰ ਝੂਠੇ ਦਾਅਵੇ ਕਰਦੇ ਹੋ ਝੂਠੇ ਨਾਰੇ ਮਾਰਦੇ ਹੋ ਦੋ ਰੰਗੀ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਦੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ ਮੁਨਾਫਕ ਜਿਹੜਾ ਦੋ ਰੰਗੀ ਕਰੇ ਉਹ ਤਾਂ ਕਾਫਰਾਂ ਮੁਸ਼ਰਕਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਥੱਲੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਸਿੱਟਣਾ ਜਹਨਮ ਵਿੱਚ ਨਾ ਮੇਰੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬਾਈਓ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨਾਲ ਪਿਆ ਦੋ ਰੰਗੀ ਛੋੜ ਦੇ ਜਾਂ ਇੱਕ ਰੰਗ ਹੋ ਜਾ ਜਾਂ ਸਰਾਸਰ ਮੋਮ ਹੋ ਜਾ ਜਾਂ ਸਰਾਸਰ ਸੰਗ ਹੋ ਜਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅਦਾਤੇ ਮੋਹਤਰਮ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਮੁਕਾਮ ਉਨਕੀ ਉਂਗਲੀ ਕਾ ਗਰ ਹੋ ਇਸ਼ਾਰਾ ਚਾਂਦ ਕਦਮੋਂ ਮੇ ਆਏ ਹੁਕਮ ਕਰ ਦੇ ਜੋ ਆਕਾ ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰ ਸੇ ਜੁੜ ਕੇ ਦਿਖਾਏ ਐਸਾ ਮੌਜਜ਼ਾ ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕਾ ਥਾ ਐਸਾ ਮੌਜਜ਼ਾ ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਜਹਾਨ ਮੇ ਮਿਲਤੀ ਮਿਸਾਲ ਹੈ ਅਦਾਏ ਆਪ ਕੀ ਵਫਾਏ ਆਪ ਕੀ ਅਦਾਏ ਆਪ ਕੀ ਬੜੀ ਕਮਾਲ ਹੈ ਨਬੀ ਕੀ ਅਜ਼ਮਤੇ ਵਹਾਂ ਸੇ ਹੈ ਸ਼ੁਰੂ ਨਬੀ ਕੀ ਅਜ਼ਮਤੇ ਜਹਾਂ ਪੇ ਸੋਚ ਵੀ ਬੜੀ ਮੁਹਾਲ ਹੈ ਅਦਾਏ ਆਪ ਕੀ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਹਤਰਮ ਹਦੀਸੇ ਪਾਕ ਵਿੱਚੋਂ ਪਹਿਲਾ ਸਬਕ ਇਹ ਮਿਲਿਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕਦਾ ਹਾਜਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਨਾ ਉਦੋਂ ਓਹਲੇ ਜਾ ਕੇ ਕਰਨੀ ਹੈ ਔੜ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਜਾ ਕੇ ਕਰਨੀ ਹੈ ਹਯਾ ਵਾਲੇ ਬਣ ਜਾਓ ਹਯਾ ਵਾਲੇ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਇਸੇ ਹਦੀਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੂਸਰਾ ਸਬਕ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਾਂ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਕੇ ਬੈਠੇ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਕਈ ਮਦਾਰਸ ਦੇ ਤਾਲਬ ਇਲਮ ਹੋਣਗੇ ਮਦਾਰਸ ਤੋਂ ਫਾਰਿਗ ਹੋਣਗੇ ਕਈ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਕਾਲਜਾਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਸਟੂਡੈਂਟ ਹੋਣਗੇ ਕਈ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਸਕੂਲ ਤਾਲੀਮ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਨੌਜਵਾਨ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ ਜੇ ਯਾਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦਾ ਕਰਮ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਫਜ਼ਲ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਨ ਬਣਾਇਆ ਅਸ਼ਰਫ ਉਲ ਮਖਲੂਕਾਤ ਬਣਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦਿਮਾਗ ਵੀ ਅਤਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਬਾਨ ਵੀ ਅਤਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕੰਨ ਵੀ
अता किए, सानू अखा भी अता की, हाथ पैर दिते, इनिया नेमत लवा दिया, है भी अशरफ से जनाब अफजल, है भी दिमाग के शहूर के अकल रखने वाले, मगर यह जेडे दरखत जे ना जड़िया लगड़ा जे, इन्हों को दिमाग भी कोई नहीं, इन्हों को अकल ही कोई नहीं, इन्हों को शहूर ही कोई नहीं, अखा भी कोई नहीं, दिल भी कोई नहीं, कन भी कोई नहीं, मगर गल सुनिया जे तवज्जो दे नाल, अल्लाह अकबर। ओए पढ़े लिखे नौजवानों, पढ़े लिखे मेरे बुजुर्गो, मेरी माँ भैन तवज्जो करे, आज रावी कहिंदा मेरे नबी ने दरखत नूं जाके अंशाक पकड़ के हुक्म दिता है, चल मेरे पीछे, मैं अल्लाह दा नबी तेनूं हुक्म देना वा। हज़रात मोहतरम, दरखत मेरे नबी दे पीछे इंज तुरिया जिवें एक बच्चा ऊंट की नकेल पकड़ लवे ते ऊंट बच्चे दे भी पीछे तुर पैंदा है, इंज दरखत जमीन चीर के मेरे नबी दे पीछे पीछे जा रहा है। अल्लाह अकबर। सोनिया वो जिदे कोल दिमाग ही कोई नहीं, जिदे कोल अकल ते शऊर ही कोई नहीं, ओ मेरे नबी दा ताबेदार है, तू पढ़ के भी मेरे नबी दी ताबेदारी नहीं करदा, तू अकल रखण दे बावजूद भी मेरे नबी दा ताबेदार नहीं, शऊर रखण दे बावजूद भी मेरे नबी दा फरमा बरदार, मैं की करना तेरिया डिग्रिया नू, मैं की करना तेरिया जनाब अल्लाह अकबर कालजा ते यूनिवर्सिटी दीयां संदां नू, अगर तू मेरे नबी दा ताबेदार ही नहीं, अगर तू मेरे नबी दा फरमा बरदार ही नहीं, ओए तेरे नबी दा दरखत भी कहना नहीं सी मोड़िया कर दे, दरखत भी अल्लाह दे नबी दे ताबेदार ते फरमा बरदार सन, अल्लाह दे बंदिया तू क्यों नहीं बन जांदा मेरे नबी दा ताबेदार। हुजूर दरखत नू कह रहे ने चल मेरे पीछे, दरखत पीछे पीछे आ रहा है, ते नबी पाक मैनू तेनू भी ते कह गए सन। अल्लाह अकबर। दुनिया वाले जदों अजान आ जाए ना दुकाना बंद कर दिया करो, जदों अजान आ जाए ना यारां दीयां गप्पां छड्ड दिया करो, जदों अजान आ जाए ना जिमीदारे ठप करो, ते दुनिया दे मामला छड़ के मस्जिद वल आ जाओ, तेरी दुकान ते नहीं बंद होंदी, तेरे यारां दीयां गप्पां ते नहीं खत्म होंदियां, तेरे मामला ते उंजी चलदे रहिंदे ने, मस्जिदां दे अंदर पंज वेले अजान आंदी है मगर असी नमाज पढ़न वास्ते आंदे ही कोई नहीं, ओए ना मेरे मुसलमान वीर आ, अल्लाह दे बंदे आ, मेरे नबी दा ताबेदार बन, फरमा बरदार बन जा। अल्लाह अकबर। हज़रत मोहतरम एक हदीस और मैं तुहाडे सामने रखा, नबी पाक एक सफर दे अंदर तशरीफ फरमाने साहबां दे नाल, मेरे नबी दे करीब तो एक यहूदी नौजवान गुजर रहा है, ते आका फरमाते ने जवाना जरा गल सुनना, वो करीब आया जी की कहना चाहते हो, ते मेरे नबी फरमाते ने यार तेरे नाल कोई नेकी करिए, तेरे नाल कोई भलाई करिए, कोई दिलचस्पी रखना है भलाई के अंदर, आंदा जी केड़ा बंदा जिहड़ा नहीं चाहता कि मेरे नाल भलाई होवे, दसो की भलाई करनी है, ते हुजूर फरमाते ने मैं अल्लाह दा नबी हाँ, अल्लाह दा रसूल हाँ, मेरा कलमा पढ़ लै कामयाब हो जाएगा, कलमा पढ़ लै। तो कहन लगा जी बड़ी कमाल गल है, रस्ते च बैठे हो चंद यार लैके, तो मैं अल्लाह दा नबी हाँ, तो मैं तुहाडी गल मान लैं, हो सकता भला ये कि गल है, फिर मैं फिर किवें किवें मनेगा, कहिंदा कोई गवाह होना चाहिए, कोई दलील होनी चाहिए, कोई दलील पेश करो ना, कोई गवाह पेश करो। हुजूर फरमान लगे भी अच्छा गवाह चाहिए जी, गवाह चाहिए। हाए हुजूर दी मैं नबी पाक अली सलात उस्लाम की बसीरत तो भी सदके जावा, यार नाल ने उन्होंने गवाह नहीं पेश किया, कह सकता है तो तुहाडे सज्जन वेली ने। नबी पाक ने फरमाया जरा पीछे मुड़ के अपने पीछे वेखना, तो उन्हें जनाब मुड़ के पीछे वेख्या, आंदा जी पीछे से कुछ भी नहीं, फरमाया वेखते सही कुछ नजर आएगा, उन्हें पीछे मुड़ के वेख्या, तो कहन लगा जी और ते कोई चीज़ नज़र नहीं आई, एक जनाब सुक्का होया किकर दा दरखत मैनू नज़र आ रहा, तना नज़र आ रहा है, फरमाया की तेरा ख्याल है, ए दरखत अगर कह दे मैं अल्लाह दा नबी हाँ तो मन जाएगा मैनू नबी, आंदा जी हो ही नहीं सकता, इंज किवें हो जाएगा, ओए हुण आवाम दीयां गल्लां छड्ड, तू कह अल्लाह अकबर मन जाएगा तो मैं दी गवाही दवा देना तेनों, कहिंदा जी मैं हुणे मन जावांगा, ये किवें हो सकता दरखत गवाही दे देण, पर इहनू की पता है, इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीआ, मेरे नबी इन्हां दरख्तां दे नबी बन गए, मेरे नबी ने इशारा फरमाया, फरमाया शजर दस ना इस जवान नू मैं कौन आ, अल्लाह दे नबी हुक्म दिता है ते ओ सुक्का होया तना बोल पिया कहिंदा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, सुनिया तुसी अल्लाह दे नबी हो, तुसी अल्लाह दे रसूल हो। अल्लाह अकबर। हज़रात मोहतरम नौजवान ने सुनिया ते मेरे नबी दा मुरीद बन गया। हज़रात मोहतरम दरखत मेरे नबी दा कहना नहीं सी
मोड़ दे। पता नहीं क्यों तू मेरे नबी का कहना नहीं मनता, पता नहीं तेरा किवें दिल करता है अल्लाह के रसूल दी ना फरमानियां करन ते। सही बुखारी अंदर रवायत आती है, नबी पाक अलैहिस सलातु वस्सलाम ना मेरे नबी अपने यारा नूं लै के, तीन मेरे नबी दे यार मेरे नबी दे नाल ने, हजरत अबू बकर, हजरत उमर फारूक, हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा, मेरे पैगंबर दे तीन यार मेरे नबी दे नाल ने। ते मेरे नबी चलते चलते उहद पहाड़ ते चढ़ गए। जान दियो मदीना तैयबा दे अंदर उहद पहाड़ एक लंबा चौड़ा पहाड़ है, कोई जनाब 12-13 किलोमीटर का लंबा पहाड़ जो उहद पहाड़। ते नबी पाक इस पहाड़ के उत्ते चढ़ गए। हुजूर फरमाया करदे सन लोगो उहद पहाड़ मेरे नाल प्यार करदा है, मैं उहद पहाड़ नाल प्यार करना वा। इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीया। हुजूर फरमाया करदे सन मक्के अंदर अज भी मैनू पत्थर बड़ी चंगी तरह याद है, जदों मैं उहदे कोलों गुजरदा सी उह मैनू सलाम करिया करदा सी, उह मैनू सलाम बुलाया करदा सी। अज मेरे नबी उहद पहाड़ ते ने, ते जदों चढ़े ना ते उहद पहाड़ हरकत अंदर आ गया, उहद पहाड़ जुंबश अंदर आ गया। ते मेरे नबी उहद पहाड़ ते एड़ी मारी, मेरे नबी फरमांदे ने उस बुतोहद इन्ना महा अलैका नबीयुन व सिद्दीकुन व शहीदान। उहद रुक जा, तेनूं पता नहीं तेरे ते कौन सवार है, तेरे ते अल्लाह दा नबी सवार है, तेरे ते मेरा सिद्दीक सवार है, और तेरे ते मेरे दो शहीद होने वाले यार सवार ने। मेरे नबी ने एड़ी मार के जदों उहद नूं रोकिया ना, ते उहद रुक गया, फौरन थम गया, उहद ठहर गया। अल्लाहु अकबर। हज़रात मोहतरम इत्थे तुहानूं मैं गल सुनाना चाहना, मैं अज तो कुछ 4 साल पहला अल्लाह की तौफीक और रहमत दे नाल उमरा अदा करने वास्ते गया उमरा। अल्लाह तुहानूं भी लै जाए, जाना जे अल्लाह मक्के भी लै जाए तो मदीने भी लै। मक्के मदीने तू सदके मैं जावा, ते दिन रातिए हो मैं मंगा दुआवा। मक्के मदीने तू सदके मैं जावा, ते दिन राती रब तो मैं मंगा दुआवा। मदीने दियाजा दिलांदा सकूने, मदीने दियाजा दिलांदा सकूने, ते खाके मदीना मैं सुरमा बनावा। महके मदीने। अल्लाहु अकबर। मैं गया उमरा करने वास्ते ते उत्थे ना इंडिया दे एक शेख उर्दू जबान च जोर दी नमाज तो बाद दरस देंदे सन, असी भी बह के मैं चलो उर्दू बोल देने चलो अच्छी तरह समझांगे इन्हां दी गल नूं। बैठ के शेख ने दर ऐ हदीस बयान की ना, तो रोन लग पे, कहन लगे लोगो मैनू किन्ने साल हो गए इस मसनत ते बह के नबी दी हदीस सुनांदे आया, लोगों इन्हां सालां च मैं नहीं वेख्या, किताबां बड़ियां दा मुतालिया कीता उन्हां च मैं नहीं पढ़िया, उलमा नूं पुछिया उन्हां कोलों मैं नहीं सुनिया। अज तू 1450 साल पहला मेरे नबी ने उहद पहाड़ नूं एक वारी कहा उहद रुक जा, अज तक उहद दी जुरत नहीं दोबारा हिल के विखा जाए, अज तक उहद दे अंदर इन्नी हिम्मत ते जुरत नहीं दोबारा हरकत करके विखा जाए। ओए उमतिया तू 5 फुटां दा जवान हो के 6 फुटां दा जवान हो के मेरे नबी दी गल ही कोई ना मने, मेरे नबी दा कहना ही ओए तेरे नबी दा एडा उच्चा शान है, 13-14 किलोमीटर का लंबा चौड़ा पहाड़ उहद। मेरे नबी एक बार कहण उहद रुक जा रुक जा रुक जा, ते उहद दोबारा हिलण की हिम्मत ना करे, तू 5 फुटां हो के कवें मैं मरनी कोई नहीं, मैं मरनी अपनियां ही मन मर्जियां करनियां ने। मेरे नबी ने तेनू रोकया ना शराब तू क्यों नहीं बाज आया, मेरे नबी रोकया जिनाकारियां तू क्यों नहीं बाज आया, मेरे नबी रोकया तेनू सूद ते जुवे ते रिश्वतां को तू कोई ना बाज आया। अल्लाह दे बंदे आ मेरे नबी दा ते पत्थर भी अदब करिया कर दे, पहाड़ भी मेरे नबी दे ताबेदार। मेरे नबी कह दें दे ते पहाड़ां दे अंदर जुरत नहीं हुजूर दी ना फरमानी करन, दरखत मेरे नबी दे ताबेदार ने तू क्यों नहीं अल्लाह दे रसूल दा ताबेदार बनदा। अल्लाहु अकबर। दूसरा सबक इस हदीस विचों इह पिया मिलदा है, अल्लाह दे नबी दी इताअत करनी है, अल्लाह दे रसूल अल्लाह दे रसूल दा कहना मरना है। मेरे नबी जो कह दें समया ना वादा ना, अल्लाह फरमाते ने वमा आता कुमर रसूल फखुजो वमा नहा कुमानु फंतहु वत्तकुल्ला
अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते ने दुनिया कायनात दे लोगो मेरा पैगंबर जो दे दे ओ ले लिया करो ते जित्थों मेरा नबी तुहानू रोक देवे उत्थों रुक जाया करो। हज़रात मोहतरम अपने नबी की शान भी मनिया कर ते मेरे नबी की बात भी मनिया कर। अल्लाहु अकबर। हज़रात मोहतरम तवज्जो करना इस हदीस दे विचों तीसरा सबक मैं तुहाडे सामने रखा। तीसरा सबक पता है की मिलिया इस हदीस दे विचों? अल्लाह दे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम मेरे पैगंबर दरख्त नूं लै के जनाब के दूसरे दरख्त के करीब हजे इन अंदर खला बाकी है हजे भी ओला तैयार नहीं होया ते मेरे नबी दोनों दरख्तों दोनों जनाब इन्हां शजरां नूं हत्थां च पकड़ लिया है और हजूर फरमाते ने मिल जाओ आपस के अंदर जुड़ जाओ आपस के अंदर एक दरख्त की शक्ल इख्तियार कर जो। अल्लाह के नबी का डर होया मेरे पैगंबर का हुक्म होया ए जड़े दो दरख्त सन दो दरख्त जुड़ गए आपस अंदर मिल गए आपस अंदर एक दरख्त की शक्ल इख्तियार कर गए। ओए उम्मतिया तेरा नबी हुक्म देवे दरख्त जुड़ जाते हैं तू क्यों नहीं जुड़ जाता आपस अंदर? भरा भरा नाल नहीं पिया जुड़दा बेटा बाप नाल नहीं पिया जुड़दा बेटी अपनी मां का अदब नहीं करती। इतने जनाब मसाया मसाए नाल इख्तलाफ बनाई बैठा है निक्कियां निक्कियां गल्लां सानू कतलां तक पहुँचा दिता निक्कियां निक्कियां कदूरतां सानू सारी सारी जिंदगी एक दूजे का मूँह वेखण तू जनाब दूर कर दिता। ओए ना अल्लाह दे बंदे आओ आपस के अंदर मुहब्बत करने वाले बन जाओ प्यार करने वाले बन जाओ इतफाक कायम करो इतिहाद कायम करो। अज दुनिया का काफर सब तो ज्यादा मेहनती इस बात से पै करता है कि लोगों के अंदर दराड़ा पैदा की जाने पता है मैदान जंग अंदर मैं मुसलमान का मुकाबला कर ही नहीं सकता उन्हें सब तो बड़ी इस टाइम साजिश की हुई है मुसलमानों फिरकियां च वंड छोड़ो मुसलमानों धड़िया च वंड छोड़ो इन्हों गुरुओं च वंड छोड़ो। ना मेरे मुसलमान भाई वक्त की अहम तरीन जरूरत है कि साढ़िया सफा अंदर इतिहाद आ जाए इतफाक पैदा कर लो। अगर नहीं करोगे मारे जाओगे अगर इतफाक नहीं करोगे जलील हो जाओगे। तदई ते दुनिया के अंदर इस वेले मुसलमान जुलम की चक्की च पीसिया जा रहा है हालां मुसलमान तो एक जिसम की मान दुआ करते ने मुसलमान तो एक वजूद की मान दुआ करते ने पर इतने एक दूजे तो दूर हो इंज खून सफेद हो कश्मीर अंदर साढ़िया बहु बेटिया दत्त लुटिया जाने असी सैलमे च फिल्म वेख रहे होंगे एडे एक दूजे तो दूर हो गए इनिया साढ़े च लापरवाहियां आ गई। और यार बंदे दे वजूद अंदर पैर ते कोई चीज वज जाए तो बंदे की अख नींद नहीं आया करती। फलस्तीन अंदर मुसलमानों के बच्चों के चीथड़े उड़ा दिते गए रोहंगा के अंदर औरतों दिया छातियां ते टोके मार मार के कीमे बना दिते गए कश्मीर अंदर तेरे मजलूम मुसलमानों ते किडे किडे जुलम हो गए। वो अल्लाह दिया बंदे आ अजे भी तेरे अंदर इतफाक नहीं आना ते कदों आना है अजे भी तेरे अंदर इतिहाद पैदा नहीं होना कदों होना है। इतने निकिया निकिया जंगा लड़ी जाते जे इतने निके निके मसलियां एक दूजे काफर दे फतवे दे जाते जे ए मसीते साड़ी नमाज नहीं होंगी उस मसीते तुहाड़ी नमाज नहीं होंगी ए मस्जिद वापियां दी है ए मस्जिद सुनियां दी है ए मस्जिद देवबंदियां दी है। मैं कदी कदी हैरान हो जाना भी ए मस्जिद वापियां दी है देवबंदियां दी है बरेवियां ते अल्लाह की पता नहीं कि अल्लाह की भी कोई तुहाडे इलाके च मस्जिद है कि कोई नहीं हैगी जे कोई अल्लाह की मस्जिद अल्लाह का घर है वे नहीं नहीं हुण बाबियां ते सुनियां ते दो बंदियां तो भी गल अगे निकल गई है ए मस्जिद चौधरियां दी ए मस्जिद नंबरदारां दी ए राणा साहब की मस्जिद है इत्थे राणा साहब आणगे ते जमात होनी और अल्लाह दे बंदे ओ दुनिया का काफर इस वक्त सारी मेहनत ही इस गल ते करदा पिया भी इन्हें आपस लड़ा लड़ा के मारो फिरका वरीयत नूं अरूज दिता जाए निक्कियां निक्कियां गल्लां ते जंगा ला लैंदे हो। ओए साडे दुश्मन आपस के अंदर असी एक दूजे के दुश्मन नहीं साडा दुश्मन अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल का बागी है अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल का दुश्मन है दीन ते कुरान का दुश्मन है असी मुकाबला उन्हां नाल करना है असी लड़ना खत्मे नबुवत दे डाकुआं नाल असी लड़ना सहाबा दी गुस्ताखी करन वालियां नाल साडी जंग उन्हां नाल होनी चाहीदी है जिहड़े अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल दी बगावत करन निक्के निक्के मसले जंगा ला लईआं जे ओए आपस दे मसले फेर नबेड़ लवांगे अल्लाह दा नां जे इकट्ठे हो जाओ इतिहाद कर लो मगर ना दुनिया दा काफर तुहानूं एक एक करके मारेगा। मैं अल्लाह की तौफीक और रहमत नाल मसलक ए अली हदीस दे स्टेज ते बह के तुहानूं इतिहाद की दावत पिया देना। अल्लाह का कुरान भी कहिंदा वा तसीमु बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रको फरमाया लोग दुनिया कायनात दे लोगो अल्लाह की रस्सी नूं मजबूती नाल पकड़ लो फिरकियां दे अंदर ना बटिया करो तड़ेबाजियां ना बनाया करो ग्रुपबाजियां ना बनाया करो अल्लाह की रस्सी नूं पकड़ लो
जानते हो अल्लाह की रस्सी किस चीज़ का नाम है? अल्लाह की रस्सी अल्लाह का कुरान है, मेरे नबी का फरमान है। आओ आप कुरान सुन्नत जमा हो जाइए, आओ कुरान सुन्नत कट्ठे हो जाइए, छाटी यार सारी दुनिया दल्ला। अल्लाह का कुरान भी अल्लाह के हिफाजत न रखे है, मेरे नबी के फरमान की भी हिफाजत है। आओ आप कुरान सुन्नत जमा होइए, छोटे छोटे इख्तलाफ आप खत्म करके अल्लाह अकबर आओ आप एक माल से खड़े हो जाइए, आओ आप सारे इतफाक कर लीए आपस अंदर। जानते हो छोटी एक तो बड़ी सौखी टुट जाती जे, पिंड वाले बंदे सादे बंदे जल्दी समझ जाओगे, तो छोटिया तीन चार जुड़ जान तो बड़िया औखियां टुट तोड़निया औखियां हो जाएं ने। अज जुड़ो आपस अंदर, वक्त का अहम तरीन अदरात मोहतरम वक्त की जरूरत है कि साढ़िया सफा अंदर इतिहाद हो जाए। वो अल्लाह दिया बंदे तेन पता नहीं तेरिया बद इतफाकियां कितने तक गल न पहुँचा दिता है, तेरे अंदर इतफाक नहीं ताई तो तेरे नबी दे खाके बना के जनाब दीवारों से लटका दीते गए, तेरे अंदर इतफाक नहीं ताई तो कुरान लैटरीन च बहा दिता गया, तेरे अंदर इतफाक नहीं ताई तो मुसलमानों की इज्जत लुटिया गई, तेरे अंदर अज इतफाक नहीं ताई तो आए दिन कोई ना कोई गुंडा खड़ा होके अपने आप को नबी कह लग पैंदा है, तेरे अंदर इतफाक नहीं रह गया इतिहाद नहीं रह गया। तद ही तो जनाब दूजे दिन कोई जालम उठता है तो नबी पाक के सहाबा पे तबर्रा बोलन लग पैंदा है। अल्लाह का ना जे कट्ठे हो जाओ आपस अंदर यार, नबी की हुरमत वास्ते कट्ठे हो जाओ, अल्लाह की तौहीद वास्ते कट्ठे हो जाओ, ओए अल्लाह दे बंदे हो खत्मे नबूवत वास्ते कट्ठे हो जाओ, सहाबा ते अहले बैत दे दिफा वास्ते कट्ठे हो जाओ, मुसलमानों जुड़ो आपस के अंदर। और याद रखिया जे मेरे मुसलमान वीरियो, अल्लाह की कसम है जड़िया कौम अंदर इतिहाद ना रवे उन्होंने कौमां दियां कदरां डिग जांदियां जे, कीमत डिग जांदियां जे, इज्जत पमाल हो जांदियां जे, ते जड़ी कौम अंदर इतिहाद आ जाए, जड़ी चीज़ अंदर इतफाक पैदा हो जाए, अल्लाह अकबर कदरां वध जांदियां ने, उन्हां दियां कीमतां वध जांदियां ने। अगर इतफाक की बरकत वेखनी होए, अगर बद इतफाकी का नुकसान वेखना होवे, अपने पिंड की फरूट वाली रेहड़ी ते जाके वेख लई, एक मंदिर रखा मैं तेरे सामने, बंदा जाए फरूट वाली दुकान ते उन्हूं जाके कह वीरिया मैं तेरे को अंगूर लैण वास्ते आया, कढ़ेगा तेरे सामने पेटी रख देगा, लै जा अंगूर की रेट लाया, आंदा मैं 400 रुपए किलो पिया देना वा। अल्लाह अकबर यार मैं 400 वाले नहीं लैने, मैं ते 250 वाले लैना चाहना वा। उन्हें कहा फिर जान की लोड़ नहीं, वह भी मेरे को मौजूद ने, थलों कढ़ेगा टोकरी ते रखेगा तेरे सामने, लै जा ए 250 नूं देंदा पिया वा। उन्हें चुकया अंगूर खा के वेख्या यार दोवां दा जायका भी इको जिहा है, इन्हां दी शक्ल भी इको जिही है, इन्हां दा रंग भी इको जिहा है भी सुंदर खानी अंगूर, वह भी सुंदर खानी, ये भी सुंदर खानी। यार कहना क्या अजीब मजाक पे करना है, इंदा 400 लाई खड़ोता है ते इंदा 250 लाई खड़ोता है, अंगूर ते इको जिहा है, जायका इको जिहा है, शक्ल इको जिही है। उन्हें कहना है अल्लाह दिया बंदिया तेनू गल समझ नहीं आई, वेखदा नहीं है वह कुछ कट्ठे होए हुए जुड़े पे हुए ने, अल्लाह अकबर ते कट्ठियां दियां कीमतां वध जांदियां ने, ते ये टुटे हुए ने गिरे हुए ने जमीन ते कल्ले कल्ले हो गया लैदा लैदा हो गया, ते जड़े टुट जान जड़े डिग जान उन्हां दियां कीमतां डिग जाया कर दियां ने। ओए मेरे मुसलमान वीरिया जुड़ो आपस अंदर करो इतफाक, मेरे नबी दरख्तां नूं हुक्म दिंदे ने दरखत जुड़ जाते तू क्यों नहीं जुड़दा, तेरे अंदर क्यों नहीं इतफाक आंदा। अल्लाह अकबर जीस तरा मिलते हैं लपना में मोहम्मद के सबब, जीस तरा मिलते हैं लपना में मोहम्मद के सबब, जीस तरा मिलते लब नामे मोहम्मद के सबब, काश हम मिल जाए सब नामे मोहम्मद के सबब। मेरे नबी मुशरकी ने मक्का एक दूजे दे खून दे प्यासे सन, जो मेरे नबी आए एक दूजे दे जान दे वैरी सन, निकी निकी गल तू लड़ाई करते सन, तो खानदाना दे खानदान मार देंदे सन, लड़ाइयाँ नहीं सी मुकदियाँ। मेरे नबी ने बिखरे हुए मणके इंज जाके परोए ना जिमें तस्वीर के मणके परो दिते जाते, इंज जोड़िया आके मुआशरे नूं मेरे पैगंबर ने, मेरे नबी जोड़न वास्ते आए, जीस तारा मिलते हैं लब नामे मोहम्मद के सबब। अल्लाह अकबर ईमान वाले हो, आओ यार मैं दावत देना पिया तुहानूं प्यार दी दावत, अल्लाह दे बंदे हो आपां पक्के मुसलमान हो जाइए, आपां कट्ठे हो जाइए, कुरान सुन्नत ते अमल करन वाले बन जाए।
ईमानदारी की गल जे मैं डंके की चोट कहता पिया ना भाभी बनया जन्नत लभनी ना सुन्नी बनया जन्नत लभनी ना देवबंदी बनया जन्नत लभनी नहीं जे लभनी तुसी कहना मौली साहब बड़ी वड्डी गल कर दी भाई नहीं लभनी जन्नत जन्नत लभनी है कुरान सुन्नत अमल करन नाल एवें नहीं जे लभनी जन्नत शराब की बोतल च बंदा दुध की बोतल शराब पा के उत्ते लेबल दुध का ला दे तो कि दुध बन जाएगा नहीं बनना जदों तक अंदर ही ठीक नहीं अगर तू अल्लाह के रसूल की सुन्नत नाल प्यार करना अल्लाह के कुरान की ताबेदारी करना अल्लाह ते अल्लाह के रसूल का कहना मनना पे तू जन्नत जाएगा जे तू अल्लाह के रसूल का बागी है भावें तू सुन्नी बन भावें तू देवबंदी बन भावें तू वाबी बन कोई निजात नहीं होनी ताबेदारी करनी पैनी अल्लाह के रसूल की फरमा बरदारी तरीका मेरे नबी का अपनाना पैना नबी अल्लाह के रसूल नू मने कने करें अपनियां मन मर्जियां रसूल मेरे पैगंबर नू मने ते मने गैरां दियां ते ताबेदारियां गैरां दियां करें ते नबी पाक की गल ही ना मने अल्लाह के रसूल दे आखे ही ना लगे तरीके यहूदो नसारा दे ते गैरां दे अपनांदा फिरें ते आखे मैनू नबी पाक नाल बड़ा प्यार है अल्लाह ताला दे नबी फरमानगे सोहकन लिमन गैर आबादी लै जो मेरे तो दूर मेरे दीन च विगाड़ पैदा करने वाले लोग सन जुड़ना कुरान सुन्नत अमल करना पैना जे निजात चाहिए तो मेरे नबी ने फरमाया दुनिया कहना आप दे लोगों मैं तुहाडे अंदर दो चीज़ा छड़ के जा रहा दो चीज़ा एक अल्लाह का कुरान है एक मेरे नबी का तरीका मेरे नबी की सुन्नत है जेड़ा बंदा इन दोनों चीज़ों को मजबूती नाल पकड़ लेगा वह बंदा कामयाब हो जाएगा कभी गुमराह नहीं होएगा आओ अल्लाह का कुरान भी मौजूद मेरे नबी का फरमान भी मौजूद इंज की खरी दावत नहीं किसे तुहानू देनी आप खरी गल तुहानू करके जा रहे हैं कुरान नू मनो हजूर दे फरमान नू मनो तुसी कामयाब हो अल्लाह अकबर जिस तरह मिलते हैं लब नामे मोहम्मद के सबब जबर के पंजे में जकड़े जांबलब इंसान को जबर के पंजे में जकड़े जांबलब इंसान को आ गया जीने का ढपना में मोहम्मद के सबब एक ही सफ में खड़े हैं नौ करो आका यहाँ जेड़ी सफ विच सरदार उमर खड़ा होंदा सी ना उस सफ विच बिलाले हबशी खड़ा होंदा सी मेरे नबी इंज जोड़े सन लै इत्थे सके भरा नूं चार पैसे आ जाणते लै नहीं नहीं तुहाडे कमियां नाल तलक ने मैं चौधरी आदमी ये चौधरा हमेशा नहीं रहणियां बड़े बड़े करोड़ां पति मैं रोड़ां ते मंगदे वेखे ने ये कि गल तेरे देने चाह की है बंदे नूं बंदा ही नहीं हो जाणदा ओए बड़े बड़े वाजू वरियाम गुजरे जड़े आंदे सी साडे मत्थे चू सूरज तलू होंदा है साडे बगैर दुनिया दा सरना नहीं अल्लाह दी कसमे कबरां दे निशान भी लोकां नूं याद नहीं की समझ लिया तू अपने आप नूं जिंदगी इंज दी गुजार जा के लोग तैनूं चंगे लफ्ज़ां च याद रख अल्लाह अकबर हज़रत मोहतरम तवज्जो करना जरा गौर करदे जाना एक ही सफ में खड़े हैं नौ करो आका यहाँ एक ही सफ में खड़े हैं नौ करो आका यहाँ मिट गई तफरीक सपना में मोहम्मद के सबब मिट गई तफरीक सपना में मोहम्मद के सबब अल्लाह अकबर हज़रत मोहतरम तवज्जो करे जे गौर करे जे इस हदीस विच तीन सबक मैं तुहाडे सामने रखे कदाए हाजतों ले जाके करनी है और मेरे नबी दे ताबेदार बन जाओ और आपस अंदर इतिहाद पैदा करो इतफाक पैदा करो अल्लाह की तौफीक और रहमत दे नाल मसलक अहले हदीस नाल मेरा ताल्लुक है पक्का ठक्का मैं अहले हदीस हाँ मगर अकीदा रखना जिहड़ा कुरान ते अमल करेगा जिहड़ा मेरे नबी की सुन्नत ते अमल कमाएगा वह बंदा निजात पाएगा मगर ना नाम रखन नाल कोई फायदा नहीं होना हज़रात मोहतरम तवज्जो करे जे गौर करे जे अगर तुसी थके नहीं ते तुहानू मदीने लै जावां जाना जे मदीने अल्लाह इन्हां सारे नूं मेरे समेत ही लै जा हज़रत मौलाना साहब भी नाल होण प्रोफेसर साहब भी नाल होण दुआ करया करो जदों अल्लाह दे घर जाओ ना तो कोई आलिम बंदा नाल होना चाहिए
जिहड़ा तुहानूं दसे भी इत्थे आ करना इत्थे मज़ा बड़ा आंदा जी आलम बंदा नाल वगरना फिर कई साढ़े भाई भुली पै आउंदे ने क्योंकि साढ़े माशाला जाते भी बुढ़े वारी ने सारे जो बाबा बुढ़ा हो जाता ना टुरन जोगा नहीं तो उदों उमरे ते कला छड़नगे जवानी च मज़ा है उमरा करन दा हज करन दा वो मैं गया ना उमरा करन वास्ते ते अरमे पाक दा तवाफ कर रहा ते बड़ी ख्वाहिश यार हुण जवानी च आया जे हुण वी मैं हजरे अस्वद दा बोसा ना लै सकिया ते दोबारा पता नहीं मौका लभना कि नहीं ते बड़ी ख्वाहिश पर हुण रश ही बड़ा हुंदा तुहानूं पता ते वो तके तुके वजन ते मैं कहना हुण तके मार के ता की बोसा लैणा ते बड़ा परेशान वी दिल च ते तके मारन नूं वी ना दिल करे एक उत्थे मैनूं बंदा मिल गया अपना पाकिस्तान दा बंदा मशहूर सी ते मैं उहनूं पुछया मैनूं कहिंदा जी की मसला है परेशान हो मैं कहा यार दिल बड़ा है जरे असर दा बोसा लैण नूं ते बोसा ही लभ रहा रश ही बड़ा मौका ही नहीं मैं कहिंदा तुहाडा कोई हाल मैं हर चक्कर नाल बोसे लै रहा मैं हैरान भी तू हर चक्कर नाल किवें लई जांदा भी बंदे इत्थे जिहड़े ने इन्ना रश कहिंदा आओ मैं कहा मैनूं वी दवा कहिंदा आओ तुहानूं दवा ईमानदारी नाल जाके मैनूं मुकाम इब्राहिम चुमाई जावे वो मुकाम हर चक्कर ना मुकाम इब्राहिम चुमी जाता सी मैं कह ये की आंदा लवो बोसा मैं कहा भाई ओ ये अजरे असवद ये मुकाम इब्राहिम है उन्हें पता ही नहीं भी अजरे असवद की हो हर चक्कर नाल मैं कहा सही है तू तसली नाल हर चक्कर नाल वाकई चुम रहा होएगा वो चक्कर लावे तो मुकाम इब्राहिम शोरता कहीं भी जाए हाजी शिरक है हट जा इत्थे ना इत्थे कहते बोसे देना चुमी जा कई बंदे जनाबे युकने रमानी चुमी जाते होंगे आलिम बंदा नाल होए तो फिर बंदे नूं पता लग जाता है भी इत्थे आ काम करना है इत्थे आ काम करना है दुआ करिया करो अल्लाह अकबर दाते मोहतरम तो जो करिया जो गौर करिया जे मदीना तैयबा दे अंदर मेरे नबी तशरीफ फरमाने आका अलैहि सलातु वस्सलाम दे कोल एक जवान आया मेरे पैगंबर दा सहाबी है अंसारी सहाबी है ते बड़ा परेशान हो के आया कहिंदा सोहणिया महबूबा अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं बड़ा परेशान हो के आया गमजदा हो के आया पर मैं की परेशानी है तेरी कहन लगा सोहणिया महबूबा मेरी मदीने दे अंदर काश्तकारी दा जनाब मेरा जिमीदार आए मदीने तो बाहर फलां जगह मेरा बाग है मैं उत्थे काश्तकारियां करना ते अल्लाह दे नबी मैं को ऊंट रखिया होया है वो मेरा जिहड़ा ऊंट है ना कुछ दिनों तू पागल हो गया है हल्का हो गया चला हो गया है वो मेरी गल ही नहीं मनता जदों करीब जाने तो गल पैण आंदा है फसलां सुकदियां पईआं ने ते जनाब अखराजात कीते हुए मामला सारी तबाही हो रही है बड़ा परेशान आ दुखी हाँ ते मेरे नबी फरमाया फिर की कीता जाए अल्लाह दे नबी तुसी चलो ना पूरी कैनात वास्ते नबी बन के आए जे वेखो ते सही ऊंट नूं मसला की हो गया है अल्लाहु अकबर हज़रत मोहतरम मेरा हाय हाय पीर भी होवे तेंज दा होवे हजूर कहते ने चल मैं तेरे नाल ते इत्थे तां पहले हुक्म हुंदा भी पहले इहदी गड्डी कराओ ना फुल इहदी टैंकी कराओ फुल पराडो तो बगैर फैलाया जाता फिर हाँ जी इतने तो फिर तुम्हें पता भी जो आता तो जाती वारी माझ भी खोल के लै जाता पता है ना तुम इस गल का हाँ जी फिर भी मैं ना खैर है भी माझ जी खोल के लै जाए अगले मामलात भी तुम समझते हो हाँ जी अच्छा ये दुनिया के वडेरे तुम वेखे ने आ मैं तेनू अपना पीर वखावा है मेरा मुरशद ही मेरा लीडर ही मेरा कायद है मैं सारी दुनिया छड़ के जिन्हों अपना मुरशद बनाया एडा हयादार मुरशद एडा खैर खां मुरशद हजूर फरमाते ने चल जे मेरे जान नाल तेरा मसला हल होवे मैं जाना तेरे नाल मैं चलना तेरे नाल चल आपां चलीए नदरा ते नबी पाक अलैहि सलाम दे नाल टुर पए अल्लाहु अकबर मेरा पीर जा रहा है सौ सौ वार असियां राजी करिए शुक्र रबाना साडी वंड मुहम्मद आया सरवर दोवां जहाना लोग घरानू लेकर जावण उठ बकरियां ते गाई असी घरानू लेकर जाइए हौज को सरदा साई लोकां दी दौलत मुकदी मुकदी आखर नू मुक जावे साडी दौलत पाक मुहम्मद जेड़ी अल्लाह नाल मिलावे नबी पाक अलैहि सलातो वसलम दे नाल गए दरवाजे ते पहुंच गए दे जनाब इहदे बाग दे दरवाजे ते एक मेरे नबी दा यार कहिंदा सोणियो जरा ठहर जाओ असी अंदर जाने जायदा लैके आने ऊंट वाकई ना हल्का होवे वाकई ना पागल होवे साडे ते हमला ही ना कर देवे अल्लाह दे नबी बड़ी तकलीफ होएगी सानू जान दिओ जायदा मेरे नबी फरमाया टेंशन लैण दी लोड़ कोई नहीं
ऊंठ भी मैनू जान दे, यही माना बनेगा, यही माना बनेगा। तुसी परेशान ना होवो, अल्लाह ताला ने मैनू पूरी कायनात दा नबी बना के भेजा ते मेरे नबी अंदर दाखल हो गए। आंदे सन ऊंठ पागल है चला हलका है, वो आया मेरे नबी दे कदम च डिग गया है ते मेरे नबी नू रो रो के अपने दुखड़े सुनाण लग पिया है। मेरे नबी ओदे सिर ते ओदी गर्दन ते शफकत वाले हाथ फेरदे पैने। उमतिया मेरे नबी कोल जानवरां दे दुख भी बर्दाश्त नहीं सी होंदे, जानदे हो मेरे नबी दे यार नाल सन। ते एक मेरे नबी दे यार ने एक चिड़िया दे जनाब बच्चे उठा लेना ते चिड़िया मेरे नबी दे सिर ते आके रोण लग पई, शोर मचाण लग पई। ते मेरे नबी फरमांदे ने मेरे सहाबा किन्ने इस मां नूं तकलीफ दिती है, किन्ने इस चिड़िया नूं तंग कीता है। फरमाया सोणिया इहदे बच्चे फलां तुहाडे यार उठा, फरमाया जाओ रख दिओ इहदे बच्चे, किसे मां नूं परेशान ना करिया करो। मेरे नबी ते हज़रत मोहतरम परिंदियां दे दुख भी बर्दाश्त नहीं सी करिया करदे। जाणदे हो मदीने दे अंदर मेरे नबी एक खजूर दे सुके तणे दे नाल टेक ला के बयान करिया करदे सन। एक सहाबिया मेरे नबी वास्ते मिंबर बना दिता ते जदों मेरे नबी मिंबर ते बैठे ना ते ਸਾਹਬਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪਈ ਰੋਣ ਦੀ, ਇੰਜ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਵੀ ਰੋਂਦੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਮਾਂ ਦੀ ਜੁਦਾਈ 'ਚ ਬੱਚਾ ਰੋਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਸਾਈਡਾਂ 'ਤੇ ਵੇਖੀਏ ਕੀ ਮਸਲਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਉੱਠੇ ਮਿੰਬਰ ਤੋਂ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਖਜੂਰ ਦੇ ਸੁੱਕੇ ਤਣੇ ਉੱਤੇ ਜਾ ਕੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਲਿਆ ਅਤੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਬਾ ਇਹ ਖਜੂਰ ਦਾ ਸੁੱਕਾ ਤਣਾ ਮੇਰੀ ਜੁਦਾਈ 'ਚ ਰੋਂਦਾ ਪਿਆ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਮੇਰੀ ਜੁਦਾਈ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਤੇਰੇ ਨਬੀ ਨਾਲ ਖਜੂਰ ਦੇ ਸੁੱਕੇ ਤਣੇ ਵੀ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਜਨਾਬ ਮਿੱਟੀ 'ਚ ਗੜਾ ਖੋਦ ਕੇ ਨੱਪ ਦਿਓ, ਵਗਰਨਾ ਹੈ ਫਟ ਜਾਏਗਾ, ਮੇਰੀ ਜੁਦਾਈ ਇਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਖਜੂਰ ਦੇ ਸੁੱਕੇ ਤਣੇ ਵੀ ਤੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਪਹਿਚਾਣਦੇ ਸਨ। ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਦੱਸ ਰਿਹਾ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕੋਲੋਂ ਖਜੂਰ ਦੇ ਸੁੱਕੇ ਤਣੇ ਦਾ ਰੋਣਾ ਵੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕੋਲੋਂ ਜਾਨਵਰ ਦਾ ਰੋਣਾ ਵੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਤੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮਾਂ ਦਾ ਰੋਣਾ ਕਿਵੇਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਨਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਨੂੰ ਧੱਕੇ ਕਿਵੇਂ ਮਾਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਓਏ, ਤੇਰਾ ਨਬੀ ਤੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਪਿਆਰ ਕਰਿਆ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਉਹਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ। ਆਕਾ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ, ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ? ਤੇਰਾ ਮਾਲਕ ਆਂਦਾ ਤੂੰ ਹਲਕਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਪਾਗਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਨਾ ਸੋਹਣਿਆ, ਮੈਂ ਹਲਕਾ ਨਹੀਂ ਜੇ ਹੋਇਆ, ਮੈਂ ਪਾਗਲ ਨਹੀਂ ਜੇ ਹੋਇਆ, ਮੈਂ ਜਾਣ ਕੇ ਕਰਦਾ ਪਿਆ, ਕਿਉਂ ਕਰਨਾ ਹੈ? ਆਂਦਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਜੀ, ਆਪਣੇ ਸੀ ਯਾਰ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਤੇ ਸਹੀ ਨਾ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੰਮ ਤੇ ਬੜਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਸੁਬਾਹ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਾਉਂਦਾ, ਸ਼ਾਮ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਾਉਂਦਾ, ਸਾਰਾ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਾਉਂਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਚਾਰੇ ਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਮੇਰੇ ਪੀਣ ਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ, ਮੇਰੇ 'ਚ ਜਾਨ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਭੁੱਖ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਸ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਬੁਲਾ ਲਿਆ ਆਪਣੇ ਯਾਰ, ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਜਵਾਨ ਇਹ ਤੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਊਂਠ ਹੈ ਪਾਗਲ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਹਲਕਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਆ ਬੰਦੇ, ਆ ਤੇਰੀਆਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਏ, ਸੋਹਣਿਆ ਕੀ ਪਿਆਉਂਦਾ ਹੈ? ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਆ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਆ ਬੰਦੇ, ਆ ਇਹ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਚਾਰੇ ਦਾ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ, ਇਹ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਪੀਣ ਦਾ ਖਿਆਲ। ਨਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਆ ਬੰਦੇ, ਆ ਜਾਨਵਰਾਂ ਕੋਲੋਂ ਕੰਮ ਲੈਣਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨੇਕੀ ਵੀ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਤੈਨੂੰ ਧੁੱਪ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਤੈਨੂੰ ਠੰਡ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਤੈਨੂੰ ਭੁੱਖ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਤੈਨੂੰ ਪਿਆਸ ਸਤਾਉਂਦੀ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਸਤਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਕੰਮ ਵੀ ਲੈਣਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖੁਰਾਕ ਦਾ ਵੀ ਖਿਆਲ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਨੇਕੀ ਕਰਨੀ, ਉਸਨੇ ਸਲੂਕ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਾਤ ਮੋਹਤਰਮ, ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਐ ਊਂਠ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਹੈ। ਇੰਨੀ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਇਲੈਕੁਮ ਜਮੀਆ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਨਬੀ ਬਣ ਕੇ ਆਏ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਗੱਲਾਂ ਆਖਰੀ ਆਖਰੀ ਜੇ ਤਵੱਜੋ ਕਰਿਆ ਜੇ, ਇਸ ਹਦੀਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਕੁਝ ਸਬਕ ਮਿਲਦੇ ਨੇ, ਇਸ ਹਦੀਸ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਪੈਗਾਮ ਮਿਲਦਾ ਜੇ। ਤਿੰਨ ਪੈਗਾਮ ਇਸ ਹਦੀਸ ਵਿੱਚੋਂ ਦੇਵਾਂ, ਗੱਲ ਮੁਕਾਵਾਂ। ਪਹਿਲਾ ਪੈਗਾਮ, ਪਤਾ ਇਸ ਹਦੀਸ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਪਿਆ ਮਿਲਦਾ ਹੈ? ਹਜ਼ਰਾਤ ਮੋਹਤਰਮ, ਸਹਾਬੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕੋਲ ਆਇਆ, ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਗਮਜ਼ਦਾ ਵਾਂ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਚੱਲੋ। ਹਜ਼ਰਾਤ ਮੋਹਤਰਮ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ, ਊਂਠ ਤੇਰਾ, ਫਸਲ ਤੇਰੀ, ਮਸਲਾ ਤੇਰਾ, ਰੋਲਾ ਤੇਰਾ, ਆਪੇ ਜਾ ਕੇ ਨਿਬੇੜ ਲੈ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਸੀਰਤ ਤੋਂ ਪੈਗਾਮ ਪਿਆ ਮਿਲਦਾ, ਕੋਈ ਦੁਖੀ ਆ ਜਾਏ ਉਹਨੂੰ ਮਿਹਣੇ ਨਹੀਂ ਮਾਰਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਤਾਨੇ ਨਹੀਂ ਮਾਰਨੇ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਰਨੇ, ਉਹਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਜਿੰਨਾ ਕੋ ਸਕੇ ਅੱਲਾ ਤੋਫੀਕ ਦੇਵੇ ਉਹਦੇ ਕੰਮ ਆਉਣਾ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਗਾਲੀਆਂ ਦੇਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਧੱਕੇ ਮਾਰਨ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਾਉਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਨਾ ਅੱਲਾ ਦਿਆ ਬੰਦਿਆ, ਇੰਜ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਦੁਖੀਆਂ ਦੇ ਦਿਲ ਨਾ ਤੋੜਿਆ ਕਰ। ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜਨਾਬ, ਉਹ ਤੇਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਮਜਬੂਰੀਆਂ ਸਤਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਤੇਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਲੈ ਆਈਆਂ ਨੇ। ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਿਆ ਕਰੇ ਨਾ, ਦੌਲਤਾਂ 'ਤੇ ਮਾਣ ਨਾ ਕਰ।
ਕਰਿਆ ਕਰ, ਚੌਧਰਾਂ ਤੇ ਮਾਣ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਆ, ਰੱਬ ਤੈਨੂੰ ਲੈਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾ ਤੈਨੂੰ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਬਣਾਇਆ ਹੈ, ਤੇ ਮੇਰੇ ਮਾਲਿਕ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਅਦਾ ਕਰਿਆ ਕਰ। ਓਏ ਬੜੇ ਬੜੇ ਅਰਬਾਂ ਪਤੀ ਕਰੋੜਾਂ ਪਤੀ, ਮੈਂ ਜ਼ਕਾਤ ਵਾਲੇ ਲੈਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀਆਂ ਲੈਣਾਂ 'ਚ ਲੱਗੇ ਵੇਖੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦੌਲਤਾਂ 'ਤੇ ਮਾਣ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਸ਼ੋਹਰਤਾਂ 'ਤੇ। ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੁਖੀਆਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਵੰਡਾਉਣ ਵਾਲੇ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਆਉਣ ਵਾਲੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਹਿੰਦਾ, ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਦੁਖੀਆਂ, ਮੈਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਚੱਲ ਯਾਰ ਮੈਂ ਜਾਂਦਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ, ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸਾਥ ਦੇਣਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿ ਲੈਣ ਦਿਓ, ਕਾਬੇ ਨੂੰ ਆਣ ਸਜਾਇਆ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੇ, ਦੁਖੀਆਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਨਾਲ ਲਾਇਆ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੇ, ਉੱਚੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਉੱਚੀਆਂ, ਬਈ ਸ਼ੱਬੇ ਮਹਿਰਾਜ ਮੁਲਾਕਾਤਾਂ ਉੱਚੀਆਂ, ਵਾ ਕਿਆ ਰੁਤਬਾ ਪਾਇਆ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੇ, ਵਾ ਕਿਆ ਰੁਤਬਾ ਪਾਇਆ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੇ। ਉਹ ਦਰਖਤਾਂ ਵੀ ਆਪ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਜਾਨਵਰਾਂ ਚੱਲ ਕੇ ਕਲਾਮ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਰੋੜਾਂ ਨੂੰ ਕਲਮਾ ਪੜਾਇਆ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੇ। ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਦਿਆਂ ਉਮੀਦ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨੇ ਆ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆ, ਕਿੰਨਾ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿੰਨਾ ਕਹਿ ਬਾਈ, ਜਾਨ ਤੂੰ ਵੀ ਬਹੁਤਾ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ, ਵਗਰਨਾ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਕਾਮਿਲ ਮੁਕੰਮਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਜਾਨ ਤੂੰ ਵੀ ਵੱਧ ਹੈ, ਜਾਨ ਤੂੰ ਵੱਧ ਕੇ ਫਸ ਗਏ ਜੇ, ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿ ਕੇ ਫਸ ਗਏ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾ। ਪਰ ਜਾਨ ਤੂੰ ਬਹੁਤਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਨਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨਾਲ। ਹੁਣ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਪਿਆਰ ਦਾ ਪੈਮਾਨਾ ਚੈੱਕ ਹੋਣ ਲੱਗਾ, ਪਿਆਰ ਦਾ ਥਰਮਾਮੀਟਰ ਚੈੱਕ ਹੋਣ ਲੱਗਾ ਜੀ, ਹੁਣ ਵੇਖਣਾ ਪਿਆਰ ਕਿੰਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਓਏ ਆਸ਼ਿਕ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਸਦਾਣ ਵਾਲਿਓ, ਬਈ ਦਾੜੀਆਂ ਮੁਨਾਣ ਤੇ ਕਟਾਣ ਵਾਲਿਓ, ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਪਸੰਦ ਫਰਮਾਇਆ, ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੈ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ, ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਪਸੰਦ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੇ। ਅੱਛਾ, ਐਡੇ ਮਜਮੇ 'ਚ ਕੋਈ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਐਸਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਸੁਨਤ ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਸਜਾ ਲੈ? ਐਡੇ ਮਜਮੇ 'ਚ ਇੱਕ ਬੰਦਾ, ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਮੁੱਲ ਮੁੜ ਗਿਆ ਜਲਸੇ ਦਾ, ਔਰ ਮੈਂ ਦੁਆ ਬੜੀ ਦੇਣੀ ਉਸ ਬੰਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹਨੂੰ ਭਾਈ ਨੂੰ ਬੜੀ ਦੁਆ ਮੈਂ ਦੇਣੀ। ਇੱਕ ਬੰਦਾ, ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ, ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ, ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੋਵੇ ਨੌਜਵਾਨ ਹੋਵੇ, ਕਹੇ ਮੈਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਸੁਣ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਮੇਰੇ ਭਾਈ, ਖੜ੍ਹੇ ਹੋਇਆ ਜੇ ਭਾਈ, ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਦਾ ਖੈਰ, ਖੜ੍ਹੇ ਆਏ ਹਾਏ ਹਾਏ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਬੰਦਾ ਵੀ ਚੁਣ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਪੂਰੇ ਮਜਮੇ 'ਚ। ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਭਾਈ ਤੁਹਾਡਾ? ਮੁਹੰਮਦ ਸੁਹੇਲ। ਯਾ ਅੱਲਾ, ਇਸ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਸੁਹੇਲ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਵੀ ਦੇ ਅਤੇ ਜੰਨਤ 'ਚ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਗਵਾਂਢ ਵੀ ਦੇ, ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਹਮਸਾਇਆ ਬਣਾ। ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦਿਲ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਜਲਸੇ ਦਾ ਮੁੱਲ ਮੁੜ ਗਿਆ ਕਰ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਅਜ਼ਰਾਤੇ ਮੁਹਤਰਮ, ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਗੱਲ ਸੁਣਿਆ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਮੁਕਾਈਏ ਮੁਹੱਬਤ ਪਿਆਰ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਪਹਿਲਾ ਪੈਗਾਮ ਮਿਲਿਆ ਇਸ ਹਦੀਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਾਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੁਖੀਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੋੜਿਆ ਕਰਦੇ। ਦੂਸਰਾ ਪੈਗਾਮ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਇਸ ਹਦੀਸ ਅੰਦਰ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਪਰ ਮੈਂ ਜਾਨਵਰ ਰੱਖੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੰਮ ਲੈਣਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚਾਰੇ ਦਾ ਵੀ ਖਿਆਲ ਕਰਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਉਸਨੇ ਸਲੂਕ ਕਰਨਾ, ਚੰਗਾ ਖਿਆਲ ਹੁਸੂਰ ਸਲੂਕ ਕਰਨਾ ਜਾਨਵਰਾਂ ਨਾਲ। ਇਹ ਨਾ ਸਮਝਿਆ ਕਰੋ ਲਓ ਜੀ ਜਨਾਬ ਨਿੱਕੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ 'ਤੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੀਆਂ ਕੰਡਾਂ ਸੁਝਾ ਦਿੰਦੇ ਜੇ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ, ਅਖੇ ਜੀ ਜਾਨਵਰ ਨੂੰ ਮਾਰ ਲਿਆ ਤਾਂ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੋਇਆ। ਬੁਖਾਰੀ ਸ਼ਰੀਫ ਅੰਦਰ ਰਵਾਇਤ ਹੈ, ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਔਰਤ ਨੇ ਬਿੱਲੀ ਨੂੰ ਬੰਨ ਲਿਆ ਅਤੇ ਭੁੱਖਾ ਪਾਸ ਪਿਆਸਾ ਮਾਰ ਛੱਡਿਆ, ਬੰਨ ਲਿਆ, ਜ਼ੁਲਮ ਕੀਤਾ, ਉਹਨੂੰ ਨਾ ਖਾਣ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਨਾ ਪੀਣ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ। ਕਹਿਣਾ ਆਪਦੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਐਡਾ ਬੁਰਾ ਲੱਗਿਆ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਇੱਕ ਬਿੱਲੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਔਰਤ ਨੂੰ ਜਹੰਨਮ ਦਾ ਈਂਧਨ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ। ਨਾ ਸਮਝਿਆ ਕਰ, ਨਾ ਸੋਚਿਆ ਕਰੇ ਗੱਲ ਵੀ ਜਾਨਵਰ ਦੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕੀਤਾ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਬੰਦਿਆ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਨੇਕੀ ਕੀਤੀ ਕਰ, ਜਾਨਵਰ ਨਾਲ ਵੀ ਉਸਨੇ ਸਲੂਕ ਕੀਤਾ ਕਰ। ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਜੀ ਜਾਨਵਰ ਨਾਲ ਉਸਨੇ ਸਲੂਕ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਕੀ ਲੱਭੇਗਾ, ਇਹ ਵੀ ਹਦੀਸ ਸਹੀ ਬੁਖਾਰੀ ਅੰਦਰ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ
एक नचण वाली औरत, एक तवायफ औरत घरों निकली है। रस्ते के अंदर इन्हें वेख्या एक जनाब छोटा जहा कुत्ता है गलोरा, वह जनाब गिली मिट्टी से मूँह पे मारद, प्यास की वजह करके तड़फी जाता है। इस औरत के दिल च रहम आ गया, इस औरत के दिल के अंदर रहम पैदा हो गया। इन्हें अपने सिर का दुपट्टा उतारिया, अपने पैर का मोदा उतारिया। और बाला मालाकोट के रहन वाले हो गल सुने जे मेरी, मैं जो भी ये हदीस बयान करना तो एक गल मेरे दिन अंदर फट वजदी। हदीस तू पालू मालूम प्यौद उसने अपने सिर तू दुपट्टा उतारिया, पता लगा उस दौर की नचण वाली औरत भी सिर तू अपने दुपट्टे तो बगैर करो नहीं सी निकलिया कर दी, वह भी सिर ते दुपट्टा लैके आँदी सी। अज हाजिया दिया बेटिया के सिरों ते दुपट्टे कोई नहीं, अज नमाजिया दिया बेटिया के सिरों ते दुपट्टे कोई नहीं। अल्लाह अकबर, उन्हें दुपट्टा उतारिया मौजे नाल बनिया ते पानी जनाब कढ़ के जानवर नूं पिया दिता। कैनात दे रब नूं एडा चंगा लगा इहदा नेकी वाला अमल, जानवर नूं पानी पियाण वाला। अल्लाह ने सारी जिंदगी दे गुनाह माफ करके इस औरत नूं जनती करार दे दिता है। बाला कोट आलियो, माला कोट आलियो, कुत्ते नूं पानी पिया के जन्नत लै गई। जे कुत्ते नूं पानी पिया के तुस बुढ़े बाप नूं पानी नहीं हो पियांदा, ऐ जानवर नूं पानी पिया के अल्लाह को जन्नत लै गई। रब नूं राजी करके तू बुढ़ी मां नूं धक्के मारना जे तेरे को दवाई का सवाल कर दे। ईमानदारो गल दसो यार, तीजी गल है जे जिहड़ी शरीयत ने जानवरां दे वी हक बयान कीते ने, उस शरीयत च मां बाप दे किन्ने हक होणगे। जे शरीयत दे अंदर जानवरां दे हकूक दी पासदारी दा हुक्म है, उस शरीयत अंदर तेरी बेटी दा किन्ना हक होएगा। सकियां तियां दे हक मार जांदे, जे बेटियां दियां जायदादां खा जांदे। मैं बड़े बड़े ऐसे जालम बाप वेखे ने, अपनी धी नूं बुआ लैणगे, पुत्र मैं बीमार रहिंदा वां, तेरे दो भरा ने, तैनूं पता इन्हां कोल जायदाद थोड़ी जिही है। पुत्र मेरे मरण तों बाद भरावां कोल हिस्सा ना मंग लई, छड्ड दई भरा, इन्हां नूं माफ़ कर दई, माफ़ कर। ओए मरदा पिया ते की कीती जांदा, धी दा मराई जाना, ती दाक मारी जाना, कबर अंदर जाके इन्हों नहीं तेनू पुछया जाना, अशर अंदर तेनू पुछया जाना, तीन दे हक मार जाते हो। बड़ी अजीब गल है, आखिर वह भैं माफ़ कर देंदिया ने, भैं ही माफ़ कर दें। मैं अज तक कोई भरा तो नहीं वेख्या भैन माफ़ कर दे, वह भैन डरी हुई फितने तू माफ़ कर दी है, भी लोग मैं ताने मारने, लोगों ने मैनू गल्लां करनियां ने, लै भरावां कोलों हिस्सा लै लिया, उह ताने तू डरी नहीं, तेरे कोल सवाल कर दी, मगर ना उहदा हक शरीयत ने रखिया। भरा भी कोई इंज दा वेख्या जिहड़ा कहे मैं आधा हिस्सा भैण नूं दे दित्ता, भैण ही दे रही है, हमेशा भैण ही दे रही है। इह कादी मुहब्बत ते कादा दीन ते कादी अकीदत ए, बेटियां दे हक मार जांदे जे। ओ मेरे बुजुर्गो, काश तुसी अपनियां बेटियां दे हक अदा कीते होंदे, कदी तेरी बेटी तेरे वेड़े ते आके आंसू ना बहांदी, कदी तलाक दे कागज़ दे के उहनूं ताने मार के घरों ना बाहर कढ़िया जांदा। तू हक मार गया अपनी बेटी दा, हिस्सा ही नहीं दिता अपनी बेटी दा। पुत्रां ते सारी जिंदगी दा सरमाया खर्च कर देंदे हो, ते तियां दी वारी तुहाडे चेहरे दे रंग ही उतर जांदे ने। इह मुशरकी ने मक्का दियां लामतां सन। सिंध इलाके च एक औरत ने बच्ची नूं जन्म दिता, जालम ने छुरियां मार के बीवी नूं कतल कर दिता, तू धी कादे लई जम्मी। मेरी गल एक ज़हन नशीन कर लो, जिहड़ा बंदा अपनी बीवी नूं कहिंदा मैनूं पुत्र नहीं मैनूं धी चाहीदी है तेरे कोलों, जिवें कबर ते सजदा करन वाला मुशरक है, यह भी मुशरक। जे धियां पुत कौन देंदा, तो जिहड़ा बीवी कोलों मंगे यह मुशरक नहीं, यह भी मुशरक है। इत्थे मैं सस बैठी हुई अपनी बीवी नौ नूं कह रही, तू बड़ी मनहूस है, तू बड़ी गंदी औरत है, की होया आखिर धी जमी, तो जिन्हें तुहानू जमया सी उन्हें कड़ा सजा शहजादा सुल्तान जानम आलम जनया जमया से, उन्हें धी नहीं सी जमी। जे ये मनहूस है तो तुहाडी मां 60 साल पहले ही मनहूस हो गई सी, मनहूस है बेटी नू पैदा करने वाली, मनहूस है। बेटियां नाल जुलम करदे ने, और वेख्या नहीं मियां वाली दा खबीस, उन्हें 7 दिन की बच्ची की छाती च 5 गोलियां उतारियां, कराची अंदर 24 दिन की बच्ची का बाप ने गला कट दिता। ओ मुशरकी ने मक्का सन कम अज कम अपन धियां मिट्टी च नप दिया करते सन,
अज साडियां बेटियां दियां नशां लाहौर दे गटरां चों बरामद होंदियां ने, किते कूड़े वाले ढेरां तों बरामद होंदियां ने, किते रावी ते सतलुज दे दरिया चों बरामद होंदियां ने। अल्लाह दा नां जे इन्हां बेटियां दा कतल ना करिया करो, इन्हां तियां नूं दुख ना दिया करो, इन्हां बेटियां दे अख ना मारिया करो। अल्लाह दे ओ बंदे ओ, तियां अल्लाह दियां रहम अल्लाह दी रहमत होंदियां जे, अल्लाह दा फजल होंदियां जे। ईमानदारी नाल मैनूं दसना यार, जिहड़ा रब मेरे नबी दे वजूद ते इक मक्खी गवारा नहीं करदा, ते मेरे नबी दे घर अंदर ते चार बेटियां अल्लाह ने अता कीतियां सन, ये रहमत नहीं ते होर की है? ये अल्लाह दा फजल नहीं ते होर की है? अल्लाहु अकबर। लो फिर मैं गल मुका देना इत्थे ही इन्हां लफ्ज़ां दे उपर। अल्लाह दी रहमत हुंदियां ने धीआं ते परौणियां हुंदियां ने, अल्लाह दी रहमत हुंदियां ने धीआं ते परौणियां हुंदियां ने, एजाज ते इज्जत हुंदियां ने धीआं ते परौणियां हुंदियां ने, मां नाल वफावां कर दियां ने, बाबाली दुआवां कर दियां ने, मां बाप दी हिम्मत हुंदियां ने धीआं ते परौणियां हुंदियां ने, ना शिकवा करन तकदीरां दा बड़ा माण इना नू वीरां दा, वीरां दी हिम्मत हुंदियां ने धीआं ते परौणियां हुंदियां ने, जद बैडोली तुर जांदियां ने वेड़ा सुंजा कर जांदियां ने, वेड़े दी रौनक हुंदियां ने धीआं ते परौणियां हुंदियां ने, मां बाप नूं आण बचाउण गियां दोजख तूं आण छुड़ाउण गियां, दोजख तूं रुकावटां हुंदियां ने धीआं ते परौणियां हुंदियां ने। सबक मिले ने इन्हां हदीसां दे विचों, याद करो अपनी आखरत चंगी बनाओ, अपनी दुनिया बनाओ। इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीआ, मेरा नबी पूरी कैनात दा नबी बन के आया। अल्लाह कोल मैं हजरत दा इंतजार करने च लम्मा टाइम लाया भी आ जाण ते उन्हां दा खिताब शुरू होए। अल्लाह ताला तुहाडा आना मिल बैठना कबूल फरमाए। वा आखिर